आ देखो जट पंजे दे नाल एक तान के कहिंदा जट 26 नूं जित के आऊगा, रोक के दिखावे किहड़ा मोदी रोकदा ओए, साडे वर्गे एडे एडे तकड़े जट्टां दे मुंडे आ के दिखावे किहड़ा हुंदा मूहरे। ਵੀ ਹੁਣ ਤੱਕ ਜਿਹੜਾ ਚਿਹਰਾ ਸੀ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਕਿਸਾਨ ਹਿਤੈਸ਼ੀ ਸੀਗਾ, ਪਰ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਇਹ ਨਿਕਲ ਕੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਸ਼੍ਰੀ ਬਰਾੜ ਦੇ ਪਰਚੇ ਤੋਂ ਹੁਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆ ਵੀ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸੰਘਰਸ਼ਸ਼ੀਲ ਯੋਧ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਚੇ ਦਰਜ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਅੰਦਰ ਕਰਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਤਾਕੀਦ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਛੋਟੇ ਵੀਰ, ਕਿਸਾਨ ਹਿਤੈਸ਼ੀ ਪਾਰਟੀ ਜੇ ਕੋਈ ਹੈ ਤਾਂ ਕਾਂਗਰਸ ਹੀ ਹੈ। ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਕਿਸਾਨ ਹਿਤੈਸ਼ੀ ਹੈ, ਖੁਦ ਕਿਸਾਨ ਹੈ, ਕਿਸਾਨੀ ਨਾਲ ਕਿਤੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਹੈ, ਸ਼ਾਇਦ ਉਹਨਾਂ ਪਿਛੋਕੜ ਪੜੋਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜੂ। ਜਿਹੜੀ ਪਰਚਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਬ੍ਰਦਰ, ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਮਝਦਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਲੈਣ ਦੇਣਾ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਕਰਾਇਆ। ਜੇਕਰ ਕੋਈ ਗਾਉਣ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕਿਤੇ ਨਾ ਬੰਦਾ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰਦਾ ਤਾਂ ਬੜੀ ਦੁਖਦਾਈ ਗੱਲ ਹੈ। ਉਹਨੇ ਹਥਿਆਰ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕੀਤੇ, ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਪਰਚਾ ਸੀ ਖਿੱਚਿਆ, ਜੀ ਦੱਸੋ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਕੀ ਲੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅੱਜ ਵੀ ਯੂਟਿਊਬ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਗਾਣੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਪਏ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਥਿਆਰ ਪ੍ਰਮੋਟ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਪਰ ਸਿਰਫ ਟਾਰਗੇਟ ਕਿਸਾਨੀ ਅੰਦੋਲਨ ਐਂਥਮ ਕਰਕੇ ਆ ਉਹਦਾਂ ਦੇ ਸੰਗੀਤਕਾਰ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ? ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਕਦੇ ਵੀ ਕਿਸਾਨ ਹਿਤੈਸ਼ੀ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਹੈਗੀ, ਉਹ ਸਿਰਫ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਭਰਮ ਰਿਹਾ ਆ, ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਭਰਮ ਰਿਹਾ। ਅੱਜ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਹ ਭਰਮ ਨਿਕਲ ਗਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਭੁਲੇਖਾ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਵੀ ਇਹ ਪਾਰਟੀਆਂ ਕਿਸਾਨ ਹਿਤੈਸ਼ੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ। ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਆਮ ਆਦਮੀ ਵਾਲੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕਾਨੂੰਨ ਆਪ ਪਾਸ ਕਰੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਰਿੰਦਰ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਉਹ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਤਾਂ ਕੰਮ ਕਰਦਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਬੀ ਟੀਮ ਹੈ ਬੀਜੇਪੀ ਦੀ। ਇੱਕ ਨਾਲ ਲਊਂਗਾ ਖਾਲਸਾ ਜਿਹੜੇ ਰਵੀ ਸਿੰਘ ਹੋਰਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੂੰਗਾ, ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਰੂੰਗਾ ਮਨੁੱਖਤਾ ਦੀ ਸੇਵਾ ਵਾਲੇ ਸਾਡੇ ਮਿੰਟੂ ਮਾਲਵਾ ਦੀ। ਸੋ ਦੱਸੋ ਕਿੱਥੋਂ ਉਹ ਐਂਟੀ ਨੈਸ਼ਨਲ ਨੇ, ਕਿਹੜੇ ਐਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵਿੱਚ? ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈਗਾ, ਜਿਹੜੀ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਟਿੰਗ ਏਜੰਸੀਜ਼ ਕੰਟਰੀ ਦੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨੈਸ਼ਨਲ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਦੇਖਣੀ ਹੁੰਦੀ, ਉਹਨੂੰ ਥ੍ਰੈਟ ਦੇਖਣਾ ਹੁੰਦਾ। ਨੈਸ਼ਨਲ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਏਜੰਸੀ ਜਾਂ ਜਿਹੜਾ ਨੈਸ਼ਨਲ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਟਿੰਗ ਏਜੰਸੀ NIA ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਡਿਊਟੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਨੈਸ਼ਨਲ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਥ੍ਰੈਟ ਲੱਗਦਾ ਹੈ, ਕਿਤੋਂ ਥ੍ਰੈਟ ਹੈਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੇ ਨੋਟਿਸ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਟਲੀ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਲੰਗਰਾ ਤੋਂ ਥ੍ਰੈਟ ਆ ਰਿਹਾ ਜੀ। ਤੁਸੀਂ ਟਾਈਮਿੰਗ ਦੇਖੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀ, ਵੀ ਖਾਲਸਾ ਜਿਹੜੇ 20 ਸਾਲ ਤੋਂ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਮਨੁੱਖਤਾ ਸੇਵਾ ਮਿੰਟੂ ਵੀਰ ਦੀ ਕਿ ਮੈਂ ਪਰਸਨਲੀ ਵੀ ਜਾਣਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਿਛਲੇ 6-7 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਅੱਜ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਨਿੰਗ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨੋਟਸ ਕੱਢਣੇ ਆ ਤਾਂ ਨੋਟਸ ਕੱਢਣ ਗੋਸਵਾਮੀ ਨੂੰ, ਨੋਟਸ ਕੱਢਣ RSS ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਗੁੰਡਾਗਰਦੀ ਕਰਦੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਉੱਥੇ ਛੜਿਆਮ, ਕਿੰਨੇ ਬੰਦੇ ਫੜੇ ਗਏ, ਸਾਡਾ 100 ਜਵਾਨ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਿਆ, ਕਿੰਨੇ ਦੁੱਖ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਕੋਈ ਰਸਤੇ 'ਚ ਮਰ ਰਿਹਾ, ਬੱਚੇ ਉੱਥੇ ਭੁੱਖੇ ਬੈਠੇ ਆ, ਸਾਡੀਆਂ ਮਾਤਾਵਾਂ, ਮੇਰੀ ਖੁਦ ਮਦਰ ਉੱਥੇ ਬੈਠੀ ਆ। ਇਹ ਇੱਥੇ ਡਰਾਮਾ ਕੁਛ ਕਰਦੇ ਆ, ਦਿੱਲੀ ਜਾ ਕੇ ਡਰਾਮਾ ਕੁਛ ਕਰਦੇ ਆ। ਇਹ ਦੇਖੋ, ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ 3 ਆਰਡੀਨੈਂਸ ਲਾਗੂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੇ, ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਅਖਬਾਰ ਦਿਖਾ ਦੇਣਾ, ਪੜ੍ਹ ਲਓ। ਕਹਿੰਦੇ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਲਾਗੂ ਕੀਤੇ ਵਿਵਾਦਤ ਕਾਨੂੰਨ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣ ਦਿੱਤੀ ਭਨਕ। ਕਹਿੰਦੇ ਝੋਨੇ ਦੀ ਹੋਈ ਕੇਂਦਰੀ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਤਹਿਤ ਖਰੀਦ ਅਤੇ ਭਵਿੱਖ 'ਚ ਵੀ ਹਰ ਫਸਲ ਦੀ ਖਰੀਦ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇਗੀ ਭਾਰਤ ਭੂਸ਼ਣ ਆਸ਼ੂ। ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਦੇਖੋ ਹਿੰਦੀ 'ਚ ਵੀ ਅਤੇ ਇਹ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਵੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਹਾਥੀ ਕੇ ਦਾਤ ਦਿਖਾਣੇ ਕੇ ਔਰ ਖਾਣੇ ਕੇ ਔਰ, ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਭੜਕਾ ਕੇ ਉਕਸਾ ਕੇ ਬਿਠਾਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦਿੱਲੀ 'ਚ, ਇੱਥੇ ਕਾਨੂੰਨ ਕਰਤੇ ਲਾਗੂ। ਤੁਸੀਂ ਅਖਬਾਰਾਂ ਦਾ ਹਵਾਲਾ ਦਿੱਤਾ ਮੰਤਰੀ ਭਾਰਤ ਭੂਸ਼ਣ ਆਸ਼ੂ ਦਾ ਅਤੇ ਸੁਖੋ ਦੋਇਟੀ ਦਾ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਵੀ ਅਖਬਾਰਾਂ 'ਚ ਖਬਰਾਂ ਪਬਲਿਸ਼ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਅਰਨਬ ਗੋਸਵਾਮੀ ਦੀ ਉਹ ਚੈਟ ਵਾਇਰਲ ਹੋਈ ਆ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਹੜੇ ਜਵਾਨ ਨੇ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਸੀਗੇ, ਕੀ ਸਵੇਰੇ CP ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਦੋਗੇ ਅਰਨਬ ਗੋਸਵਾਮੀ ਦੇ ਬਾਰੇ? ਕੋਈ ਨੌਲੇਜ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਦੇਖੂੰਗਾ ਕੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਲਿਖਿਆ, ਉਹਦੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਟਿੱਪਣੀ ਦੱਸਾਂਗਾ। ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਗਣਾ ਦੇ 5 ਗੱਲਾਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਕਿਸਾਨ ਹਿਤੈਸ਼ੀ ਆ, ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਵਿਰੋਧੀ ਗਣਾ ਜਾਣਾ। ਇਹ ਬੰਦਾ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਕਹਿ ਦੇ ਵੀ ਇਹ ਕਿਸਾਨ ਹਿਤੈਸ਼ੀ ਕਾਨੂੰਨ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਧਰਨਾ ਲੱਗਿਆ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਵੇਂ ਕਹਿਣਗੇ ਕਰਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ। ਉਹ ਕਿਸਾਨ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਸਾਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਧੱਕੇ ਨਾਲ ਫਾਇਦਾ ਕਿਉਂ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ? ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਉਹ ਕਿਸਾਨ ਕੀ ਇਕੱਲੇ 32 ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਇੰਚਾਰਜ ਨੇ? ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਬੈਠੀਆਂ ਉੱਥੇ, ਪੂਰਾ ਇੰਡੀਆ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਪੂਰਾ ਇੰਡੀਆ ਨਹੀਂ, ਦੇਸ਼ ਦੇ ਪਰ ਇੱਕ ਮਿੰਟ, ਦੇਸ਼ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਪੂਰਾ ਦੇਸ਼ ਚਲਾਉਣਾ, ਇਕੱਲਾ ਪੰਜਾਬ ਨਾਲ ਪੂਰਾ ਦੇਸ਼ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ। ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ 2000 ਰੁਪਇਆ ਪਾਤਾ, ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਹੁਣ ਉੱਥੇ ਮਰ ਰਹੇ ਆ ਕਿਸਾਨੀ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕੀ ਦਿੱਤਾ? ਉਹ 2000 ਰੁਪਏ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾ, 2000 ਦਾ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਆਉਂਦਾ ਕੀ ਆ? ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਣ, ਉਹ 15 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਸੀ ਅਕਾਊਂਟ 'ਚ ਪਾਉਣ ਦੀ, ਕਾਂਗਰਸ ਜਾਂ ਬੀਜੇਪੀ ਦਾ ਨਹੀਂ ਸਵਾਲ, ਪਬਲਿਕ ਦਾ ਹੈ ਸਵਾਲ, ਪਬਲਿਕ ਦਾ ਹੈਗਾ। ਦੱਸੋ ਜੀ 2000 ਰੁਪਇਆ ਕੀ, 2000 ਦਾ ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਆ ਕੋਟ ਵੀ 2500-3000 ਦਾ ਪਾਇਆ? ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਦੱਸੋ, 70 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਕੀ ਦਿੱਤਾ? ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ 2000 ਰੁਪਏ ਪ੍ਰਤੀ ਕਿਸਾਨ, ਪਬਲਿਕ ਹੈ, ਪਬਲਿਕ ਹੈ, ਸਵਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਆ, ਸਰਕਾਰ ਤੁਹਾਡੀ ਹੈ ਜੀ, ਸਰਕਾਰ ਤੁਹਾਡੀ ਹੈ, ਹੁਣ ਜੋ ਵੀ ਦੇ ਰਹੇ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਸਰਕਾਰ ਤੁਹਾਡੀ ਹੈ, ਹੁਣ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਨਾ, ਕਿਸਾਨ ਨੇ ਮੰਗਿਆ ਤੇ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਵੀ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਨਾ, ਕੰਮ ਖਤਮ ਹੈ। ਬੈਠ ਕੇ 2 ਮਿੰਟ ਉਹ ਅਦਾਨੀਆਂ ਵਾਨੀਆਂ ਨਾਲ ਉਹਦੇ ਜਹਾਜ਼ਾਂ 'ਚ ਵੋਟਾਂ ਮੰਗ ਕੇ ਮੋਗੇ ਏਡੇ ਵੱਡੇ ਸਟਾਕ ਬਣਾ ਤੇ, ਪੁੱਛ ਕੇ ਦੇਖੋ ਸਾਡੇ ਬਾਪ ਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਕਮਾਈ, ਕਿਵੇਂ ਧੁੱਪਾਂ 'ਚ ਮਾਰਦਾ ਮੋਦੀ ਕੋਟਾਂ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਘੁੰਮ ਲੈਂਦਾ, ਆਖੇ ਮੋਦੀ ਦੀ ਮਾਂ ਨੇ 4000 ਰੁਪਏ ਲਾਈਨ 'ਚ ਲੱਗ ਕੇ ਕਮਾਇਆ। ਸਰ ਮੀਡੀਆ ਨੂੰ ਦਿਖਾਤਾ, ਮੋਦੀ ਦੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਦਿਖਾ ਦਿਓ ਨਾ, ਮੋਦੀ ਦੀ ਮਾਂ ਹਲ ਚੱਕ ਕੇ ਹਲ ਬਾਂਧੀ ਕਦੇ ਦਿਖਾਇਆ? ਦੇਖੋ ਜੀ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮੋਗੇ ਵਿੱਚ ਅਡਾਨੀ ਨੂੰ ਜਗ੍ਹਾ ਦਿੱਤੀ, ਅਡਾਨੀ
अडानी नू जगह श्रोमणी अकाली दल ने दिती। मैं तुहानू फोटो दिखा देना सुखबीर बादल बिक्रम सिंह मजीठिया उद्घाटन कर रहे हैं और रजिस्ट्री के पैसे अकाली दल वाले दे रहे, कोई बीजेपी वाला ना लिखा। सर 117 विधानसभा सीटों के जो तुहाडा सही तालमेल सीगा अकाली दल नाल उदों तुहानू 20 तों वध सीटां क्यों नहीं सी मिलदियां? जे तुहाडे च पहले दम हुंदा पहले गठबंधन तोड़ देंदे। लैके दिखा देंगे तुहानू कदी तकलीफ हुंदी भी लैके दिखा देंगे। इत्थे प्रोटेस्ट हुंदे ने अजकल कि अप्रैल च, कल नू इह होजूगा, जद होगा तो बह जाओ प्रोटेस्ट ते। ਕਿਰਪਾਲ ਜੀ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਖਾਣਾ ਰੋਟੀ ਅਤੇ ਨਾਲੇ ਪੀਣਾ ਮੱਝ ਦਾ ਦੁੱਧ, ਇਹ ਖਾਂਦੇ ਆ ਗੋਹਾ ਅਤੇ ਪੀਂਦੇ ਆ ਮੂਤ, ਫਰਕ ਕੱਪੜੇ 'ਚ ਇੰਨਾ ਕੀ ਹੈ? ਪਬਲਿਕ ਓਪੀਨੀਅਨ ਤੁਹਾਡੇ ਖਿਲਾਫ ਆ ਸਾਰਾ, ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਕੋਈ ਕਾਂਗਰਸੀ ਕੋਈ ਅਕਾਲੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਇਹ ਪਬਲਿਕ ਓਪੀਨੀਅਨ ਆ ਜੀ। ਇਹ ਲਿਆ ਕੇ ਇੱਥੇ ਕਰੋਗੇ? ਪਬਲਿਕ ਓਪੀਨੀਅਨ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪਬਲਿਕ ਓਪੀਨੀਅਨ ਪਬਲਿਕ ਪੂਰੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਪਬਲਿਕ ਹੈ, ਪੂਰੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਪਬਲਿਕ ਨੇ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿਲੈਕਟ ਕੀਤੇ ਹੈ ਉਹਦੇ ਬੇਸ ਤੇ ਕਾਨੂੰਨ ਪਾਸ ਹੋਏ ਆ। पिछले करीब 2 महीने तो दिल्ली तो साढ़े किसान जथेबंदियां अपनी हकी मंगल डटिया हुई ने, सो किसान जथेबंदियां की मांग है जिहड़े काले कानून खेती कानून पास किए गए ने मोदी सरकार वालों रद्द हो, पर सरकार है जिहड़े कानून के फायदे गिना रही है, वख वख मामत गिना रही है भी जिहड़े कानून ने फायदेमंद ने, सो उहदे विच सियासत भी चलती है, सियासत अपना रंग विखा रही है। सो सियासत की कहती है सारे मामले ते ताज़ा मामले जानकारी ली चर्चा लई साडे नाल जुड़े ने कांग्रेस पार्टी तो गुरप्रीत सिंह गिल ने, अकाली दल तो प्रभजोत सिंह धालीवाल ने, आम आदमी पार्टी तो हरप्रीत सिंह ने, तो बीजेपी तो विनीतपाल सिंह मोंगा ने, जिन्हां नाल गलबात करेंगे अस ताज़ा मामले पर गलबात करेंगे भी सियासत कित्थे खड़ी है इस टाइम। सब तो पहला जवाब लवेंगे कांग्रेस पार्टी तो, कांग्रेस पार्टी के बड़े एलीगेशन लग रहे हैं भी कांग्रेस पार्टी बीजेपी के इशारे से जिहड़े लोग ने किसान संघर्षी लोग ने उन्होंने परचे दर्ज करे ने। सत श्री अकाल भाई जी। सत श्री अकाल इंद्रपाल जी। साहब सवाल पहला यही है भी हुण तक जिहड़ा चेहरा सी कांग्रेस पार्टी का किसान हितैषी सीगा, पर अज गल निकल के आ रही है श्री बराड़ के परचे तो होने बारे आ भी कांग्रेस पार्टी कितना कितने जिहड़े संघर्षशील योद्ध ने उन्होंने परचे दर्ज करके उन्होंने अंदर करन दी जिहड़ी है वह ताकीद शुरू कर दी है। छोटे वीर किसान हितैषी पार्टी जे कोई है तो कांग्रेस ही है, कैप्टन साहब भी किसान हितैषी है, खुद किसान है, किसानी ने किते नाल संबंधित है, शायद उन्हें पिछोकड़ पढ़ोंगे तुहानू पता लग जू। जिहड़ी परचियां दी गल है ब्रदर, इस कांग्रेस पार्टी का मैं तो समझदा नहीं कोई लैण देना जां किसी कांग्रेस पार्टी ने कराया, जेकर कोई गाँव वाला बंदा जां कोई किसी भी किते ना बंदा किसी चीज़ को प्रमोट करता तो बड़ी दुखदाई गल है, उन्हें हथियार प्रमोट किए, पुलिस ने परचा दर्ज किया, दसो कांग्रेस का की सब हथियार अज दे प्रमोट नहीं हो रहे, अकाली दल की सरकार से उस टाइम भी हथियार प्रमोट हारे से जिहड़े गीतकार उन्होंने वालों किए जा रहे थे, अज भी किए जा रहे हैं, एक लंबे समय तो हो रहे पर अज समा देख रहे भी समा गलत है, क्योंकि उन्होंने किसान एंथम लिखा उदू बाद रौला शुरू होया जी। वो नहीं नहीं ब्रदर इदा की कोई गल नहीं, कंप्लेटड जिहड़ा हैगा वो एक वकील है, उन्हें कंप्लेट की है, वो बड़ा सुलझा हुआ इंसान है और वो कंप्लेट पर ही जोड़ा एक्शन होया, इस करके जोड़ा काम होया पुलिस ने किया, कांग्रेस पार्टी का कोई लैण देन नहीं, ना ही ये कोई किसान का है, लेकिन ना ही वो कोई मैं समझना किसी भी चीज़ में कोई भड़का वायलेशन करता तो जो है कार्रवाई बनती है और कानूनी कार्रवाई होनी भी चाहिए, चाहे किसी भी पार्टी संबंधित है, उन्हें गलत काम किया यूथ को भड़काया वो बंदे ने, उस करके कार्रवाई पुलिस ने की है, उस कांग्रेस पार्टी का कोई लैण नहीं। धालीवाल साहब थोड़े को सवाल जवाब लूँगा, तुम किमें देख रहे हो क्योंकि थोड़ी सरकार सी एलीगेशन का यह लगता जो हथियार कल्चर आ थोड़ी सरकार वे शुरू होया वा, हथियार कल्चर थोड़ी सरकार ने शुरू किया, चलो अज इन्होंने परचा किया वा, परचे का मंतव कोई होर है किसानी संघर्ष में जुड़े जा रहा, पर तुम उस समय रोकया नहीं, अज भी अज तो उस समय किमें देख रहे हो? देखो जी धुना साहब जी तुम सवाल पूछे वह जवाब मैं दूंगा, पर पहला अज जो समा चल रहा जी किसानी संघर्ष चल रहा किसानी घोल चल रहा, पिछले 2 महीने तो साडे बजुर्ग जो पंजाब दे नाल रिलेटड ने किसानी नाल, हालांकि ये जिहड़ा अज अंदोलन चल रहा ये सारे देश का अंदोलन बन गया, कल्ले पंजाब दा ही रह गया, अज पंजाब उहदी अगवाई कर रहा वा, बड़ी वड्डी जिम्मेवारी बनती है साडे सारयां दे मोढ़ियां दे उत्ते, थोड़े वर्गे चैनल भी जिहड़े उत्थे बैठे आ उह भी बहुत वधिया तरीके नाल गोदी मीडिया नूं जवाब दे रहे, थोड़ा भी थोड़े वर्गे चैनलों का भी बहुत बहुत धन्यवाद। अज जिहड़ी पहली लड़ाई साडी लड़ रही आ आपां किसानी घोल चल रहा वा, हो सकता किसी का निशाना 2022 हो सकता या किसी का निशाना 2024 हो सकता, पर मैं थोड़े चैनल के माध्यम राही थोड़े भी बड़े दर्शक जुड़े हुए उन्होंने मैं कहना चाहूँगा भी अज की घड़ी जिहड़ी लड़ाई है ये साडे जमीना की नहीं साडी जमीर की लड़ाई है, इस लड़ाई को टारगेट करना चाहिए भी लड़ाई आपां किवें जित के आनी है, क्योंकि अज जो इतिहासक अज देश दुनिया च कितें भी जो कोई बंदा बैठा उन्हूं पता भी अज
भारत के दिल्ली के की हो रहा किसानी को बड़े बड़े लैवल पर पहुँच चुकया वा अज यह जित मायने रखती है ना कि साड़िया छोटिया मोटिया लड़ाइया भावें कांग्रेस पार्टी या किसी भी पार्टी की वो एलीगेशन वो चली जाएंगे पर मैं चाहता भी ये टारगेट सानू किसानी को करना चाहिए वो जितना चाहिए जिहड़ी तुसीं सवाल किया परचे का वो बिल्कुल मैं थोड़े नाल बिल्कुल सहमत है सारी दुनिया को पता सारे पंजाब को पता भी इस तो पहला अज भी यूट्यूब के उत्ते बहुत सारे गाने यह जे पे आ जिन्हां दे विच हथियार प्रमोट हो रहा बहुत कुछ हो रहा पर सिर्फ टारगेट किसानी अंदोलन एंथम करके या उदा के संगीतकार क्यों किया गया मान लो जो कंप्लेन कर भी दी उन्हें कुछ समा रोक लेंदे पर जान के इस समय किया गया भी होर कोई बंदा जो इदा का गीत या किसानी रिलेटेड कुछ करता वा हुण ऐं नाल दी नाल बीजेपी सरकार ने हुण एन आई ए वाले जिहड़े कीते आ वह भी किसानी घोल दे नाल संबंधित ही है ना इस करके किसानी घोल नूं खत्म करन वास्ते जां उपरों या मगरों या पिछे तरीके नाल उहनूं कमजोर करन दी कोशिश की जा रही है साजिशां गलत नहीं होनी चाहीदियां। आम आदमी पार्टी तो हरप्रीत हरप्रीत बहुत बहुत स्वागत है तुम ये सारे घटनाक्रम को किवें देखना रहा परचा दर्ज श्री बराड़ ते होया जेल जाके तो बाहर भी आ गए ने अज। देखो जी मैं सब तो पहला तुहानू कहना चाहुंदा जिस तरह गिल साहब ने कहा है कि साडी जिहड़ी कांग्रेस पार्टी है वह किसान हितैषी है मैं ये दसना चाहुंदा हां सारयां नूं दसना चाहुंदा आम जनता नूं भी दसना चाहुंदा हां तुहाडे माध्यम राही कि कांग्रेस पार्टी कदे भी किसान हितैषी नहीं रही हैगी वो सिर्फ लोगों का भरम रहा आ किसानों का भरम रहा अज किसानों नूं भी मतलब कि वो भरम निकल गया उन्हां दा भुलेखा निकल गया भी ये पार्टियां किसान हितैषी नहीं हैगियां अगर ये किसान हितैषी हुंदी आ तां अज उन्हां नूं ठंड दे विच उत्थे रुलना ना पैंदा उत्थे सड़कां दे विच प्रदर्शन ना करना पैंदा उन्हां दी सिर्फ एक आवाज़ दे नाल ही उन्हां दा सारा हल हो जाणा सीगा। ठीक है तुसीं इस टाइम कहा कि जिहड़ा केस दर्ज होया है जिहड़ा कोई गायक है उसके उत्ते केस दर्ज होया तो मैं दसना चाहुंदा हां कि जिहड़ा समाज है उसका आईना हुंदे ने जो समाज दे विच वापर रहा आ जो घटनावां वापर रही ने उन्हां दे अकॉर्डिंग ही इन्होंने अपने लफ्ज़ां नूं आवाज़ देनी हुंदी है अपना लिखना हुंदा है। ठीक है उन्होंने सही लिखा है बिल्कुल जो जिस हिसाब के नाल भी वह अपना प्रोटेस्ट कर रहे हैं अगर तुसीं अपने हिसाब नाल प्रोटेस्ट कर रहे हो अज तुसीं भी जो डिबेट कर रहे हो किसानी नूं लैके डिबेट कर रहे हो। ठीक है उन्होंने भी किसानी नूं लैके अगर इस तरह कोई कोई भी सरकार इन्हां दी आवाज़ दबाउण दी कोशिश करती है तो मैं सुना उस गाने तो होया ना जिहड़ा हथियारां नूं प्रमोट करदा जो पिक्चराइज किया गया उस गाने नूं लैके किसानी एंथम अलग हो गया जिहड़ा गाना अलग तो आया वा उस गाने नूं लैके परचा दर्ज होया। देखो जी जिहड़ा जिहड़ा कोई भी इलीगल तरीके दे नाल कोई भी एक्टिविटी है उसनों मैं बिल्कुल ही मतलब कि डिनाई करता हाँ कि इलीगल एक्टिविटी है जिहड़ी उसके अगेंस्ट किसी भी तरह का कोई भी एक्शन मतलब कि लै सकती है सरकार बट जिहड़ी लीगल एक्टिविटीज़ ने जिहड़ियां मतलब कि आम जिहड़े सभ्याचारक गीत ने उन्हां दे उत्ते भी मतलब कई बार हमले किए जाते हैं तो मैं समझता कि जिहड़ी निरोल पंजाबी सभ्याचार उन्हें जिहड़े प्रदर्शन करने वाले जिहड़े उन्हां नूं पेश करने वाले जिहड़े गायक ने उन्हां दा माहौल एक बनना चाहिए आ उन्हां नूं लोक मंच मिलना चाहिए आ उन्हां नूं उन्हां दी आवाज़ नूं दबाया नहीं जाना चाहिए। सो मोंगा साहब थोड़े तो मैं इहदा जवाब नहीं मंगूंगा थोड़े तो ना मैं कह सकता कैप्टन साहब थोड़े पद चिन्हां दे चल रहे पर तुसीं तां बहुत अग्गे लंघ चुके हो एन आई ए वालों नैशनल इन्वेस्टिगेशन जी एजेंसी है वो वालों साढ़े जो एक संघर्षशील किसान ने जो सपोर्ट कर रहे हैं उन्होंने नोटिस भेजे जा रहे हैं कि वह अत्तवादी ने धुना साहब पहला तो गुरु गोबिंद सिंह जी का गुरपुरब है तुहाडे सारे चैनल के व्यूवर्स नू गुरु साहब के गुरपुरब की बहुत बहुत बधाइया। दूजिया गल जी तुसी गल कर रहे हो हुणे ही तुसी डिबेट के क्वेश्चन पूछा कि जेड़े लोग वॉयलेंस प्रमोट करते हैं भावें हथियार या कुछ दिखा के उन्होंने परचे किए गए असं उस चीज़ को जस्टिफाई करते हैं। गल इस तरह है कि वॉयलेंस किसी तरीके ना भी प्रमोट नहीं की जानी चाहिए चाहे वह पंजाब हो रही है चाहे किसी भी स्टेट हो रही है भारत लैवल के उत्ते। दूजी गल मैं ये रिलेटिड तुम्हें एक गल कहना चाहूँगा कुछ दिन पहला अज तो 10-12-15 दिन पहला लुधियाने डुगरी एरिया दे विच CRPF कलोनी दे विच गुरदीप कौर नां दी एक लेडी है नाल सुरजीत सिंह दे रल के उन्होंने देश के मानयोग प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी नूं मानव बंब बन के उड़ाउण दी धमकी दित्ती ओपनली। डेमोक्रेसी दे विच प्रोटेस्ट करना तुहाडा डेमोक्रेटिक राइट है हर बंदे दा राइट है लेकिन अपनी शब्दावली दे उत्ते कंट्रोल रखना वह भी साडी ड्यूटी है। प्रोटेस्ट करना करो जी सदके करो लेकिन तुसी उन्होंने उन्होंने शब्दावली सुन लो की सी शब्दावली है जिस तरह देश के सबका प्रधानमंत्री राजीव गांधी जी नू किसे लेडी ने उड़ाया सी उस तरह एक दिन ऐसा आ जाना जिस दिन एक ऐसा बंदा पैदा हो जाना जिसने नरेंद्र मोदी नू मानव बंब बन के उड़ा देना जे मैनू मौका मिलता है तो मैं बड़ी खुशकिस्मत होवांगी अते मैं नरेंद्र मोदी के गले विच बंब वाला हार पा के उन्हूं उड़ा दें चंबड़ के उड़ा देंगी एहो जी शब्दावली यूज़ करना किसी प्रधानमंत्री मैं कहना प्रधानमंत्री होवे मुख्यमंत्री होवे MP MLA MP काउंसलर कोई होवे किसी पार्टी का होवे किसी नूं जानो मारन की धमकी देने का राइट किसी कोल नहीं हैगा। अज 15 दिन तो उपर हो गए अजे तक परचा दर्ज नहीं होया उस लेडी दे उपर वो वीडियो फुटेज असी नाल लईए मैं CP साहब नूं कंप्लेन दे के आया 8 तरीक नूं मेरे नाल डेलीगेशन गया पूरा अज 15 दिन हो गए अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस करन जा असी लॉ एंड ऑर्डर की गल कर रहे हैं
कि लॉ एंड ऑर्डर से अल्टीमेटली स्टेट गवर्नमेंट ने मेंटेन करना होता। मैं उसे आ रहा मैं एन आई रिलेट करूँगा तुम। अज 15 दिन तो उपर हो गया परचा दर्ज नहीं होया। यहो जे एलीमेंट्स जो गैर समाजिक तत्व होंगे यूथ न गलत काम करने उकसाते हैं तो देश का माहौल खराब करते हैं। 1984 का संताप पंजाब ने होर स्टेटा ने ऑलरेडी भुगते हैं। असं नहीं चाहते माहौल खराब होए। डेमोक्रेसी भी तुहाडा राइट है, तुसीं करो, लेकिन उत्थे कानून प्रॉपर तरीके वर्क करे। यहोजे एंटी सोशल एलीमेंट्स गैर समाजिक तत्वों के उत्ते नत्थ पवे। ये पंजाब सरकार को भी जागना चाहिए तो ये उत्ते परचा करना चाहिए। परचे जो हूँ तो 20 से 25 लोगों को नोटिस आ चुके। मैं 25 बंदे ना लूँगा, मैं 2 बंदे ना लूँगा, एक ना लूँगा खालसा जो रवि सिंह होर की गल करूँगा, एक गल करूँगा मनुखता की सेवा वाले साडे मिंटू मालवाली। सो दसो कितों एंटी नैशनल ने कि एलीमेंट इस तरह है जी। इनवैसटीगेटिंग एजेंसीज कंट्री की होंदियां ने उन्होंने नैशनल सिक्योरिटी देखनी होंगी, थ्रैट देखना होंगे। नैशनल सिक्योरिटी एजेंसी या जिहड़ा नैशनल इनवैसटीगेटिंग एजेंसी NIA जिहड़ी हैगी है, उहदा ड्यूटी है कि वह नैशनल सिक्योरिटी दे विच जिहड़ा भी थ्रैट लगता है कि तो थ्रैट हैगा उहनां नूं जे नोटिस करदे ने तो अपना इंडिपेंडेंटली एजेंसी लंगरा तो थ्रैट आ रहा जी। मेरी गल सुनो, अपना इंडिपेंडेंटली एजेंसियां वर्क करदियां ने, उहनां ने देखना होंदा कि कोई इहो जे लैवल दे उत्ते उहनां नूं कोई डाउट होंदा तो उह नोटिसिस करदे है। NIA करदे, CBI वी करदी है। गल सुनो, अज BJP की सरकार है, कांग्रेस की भी सरकार से, उदो अमित शाह ते मोदी वर्गियां दे उत्ते भी CBI भी मगर लगी सी, नैशनल NIA भी मगर लगी सी। ऐसी गल नहीं होंदी। जे तुसीं सही हो, नोटिस तुहानू हो रहे हैं, वो इंडिपेंडेंट एजेंसी है, जो तुसीं सही हो तुसीं उत्थे अपना पक्ष रखो, तुसीं आपे बाहर आ जाओगे सेफली। इसलिए जे नैशनल इनवैसटीगेटिंग एजेंसी जो किसी से डाउट है, वह इंडिपेंडेंटली वर्क कर रही है, जो नोटिस कर रही है तो नोटिस का जवाब देना चाहिए। जी वो कहें भी एजेंसी है, एजेंसी का अपना काम है, जो तुम साफ हो तुम्हें इनवैसटीगेशन के हिस्सेदार बनना चाहिए वा, सहयोग करना चाहिए। तुम देखो जी, तो मैं स्पष्ट शब्दों में कहूँगा भी तो बहुत ही नीवे पद्धर की राजनीति जी गल होगी। NIA एक इंडिपेंडेंट एजेंसी है, बड़ा बड़ा नाम है, वह देश की सर्वोच्च एजेंसी जो आती है। तुम टाइमिंग देखो उन्हों की भी खालसा जोड़े 20 साल तो काम कर रहे हैं, तुम मनुखता सेवा मिंटू वीर दिखे मैं परसनली भी जानता, उन्होंने पिछले 6-7 सालों तो काम कर रहे हैं, अज तक उन्होंने कोई इदा की एक्टिविटी नहीं की, उन्होंने समनिंग की जाए स्पष्ट साफ। यह कोई मतलब कि जो बच्चे भी पता एक गल भी ये जे अज की घड़ी उन्होंने नोटिस जा रहे तो किस वजह ना जा रहे, सिर्फ किसानी कोल करके जा रहे, होर कोई वजह नहीं। पर इन्हों मैं स्पष्ट शब्दों से यह गल कहना चाहूँगा भी सानू इन्ना ना दबाओ, इन्ना धक्का साढ़े ना करो, तो ना असं इन्ने कमजोर हाँ भी थोड़े नोटसा या समना असं डर जाएंगे। ठीक है जी, इन्होंने नोट्स कढ़ने आ तो नोट्स कढ़न गोस्वामी, नोट्स कढ़न RSS बंदियां जिहड़े गुंडागर्दी करते रात में जाके उत्थे छड़ियां किन्ने बंदे फड़े गए, साडा 100 जवान शहीद हो गया, किन्ने दुख की गल है। कोई रास्ते च मर रहा, बच्चे उत्थे भुखे बैठे आ, साडियां मातावां, मेरी खुद मदर उत्थे बैठी है, और साडे नगर तो संगत भी गई, असीं खुद धरने लाए आ, और जो सहयोग करना चाहिए, चाहे वह अकाली दल होवे, चाहे वह आम आदमी होवे, चाहे वह कांग्रेस पार्टी आ। और मैं कहना बड़ी शर्म की गल है कि जिहड़े बंदे अज भी इह जिहियां गल्लां करदे आ तो उन्हां डुब के मर जाना चाहिए। ये जिहड़े विकास के खोपे लाए इन्हां दे अखां दे, वह लाउणे चाहिए आ ता कि हर एक नूं दिखण। ये कल्ला नरेंद्र मोदी और कल्ला ही इन्हां दा अमित शाह और जां जिहड़ा दा मिनिस्टर बनाया खेतीबाड़ी, उन्हां नूं तोमर साहब नूं ये नहीं पता भी जिहड़ी किसान की रोटी किसान गवांदा रोटी असीं उह खाने आ, और हर एक बंदे दे मूँह च जानवर दे मूँह च पशु पक्षी दे मूँह जांदी है। लेकिन बिल्कुल गलत गल है जी, बिल्कुल धुना जी, बिल्कुल गलत गल है, और मैं इस गल की घोर निंदा करदा ना। असीं आम आदमी पार्टी गल जोड़ूंगा जी, आम आदमी पार्टी ने कहा भी कांग्रेस पार्टी कदे किसानां दे हक विच नहीं रही हुई, यह गल ही कोहां दूर हैगी। ये देखो जी, जो कांग्रेस सरकार सी जट सवेरे ट्राली भर के नरमे की कणक की लेके आता शाम को बेच के घर आके सौंदा सी, और जो थोनू पता BJP की सरकार सी, अकाली दल की नाल सरकार सी, हफ्ता हफ्ता दो हफ्ते 15-15 महीना महीना मैं खुद बैठा मंडिया बहना पैंता सी। अज कोई भी किसान कितने भी एक 5 मिनट बहन की लड़ नहीं, फसल बेच के घर आ जाता। और जोड़े मेरे भाई साहब आम आदमी वाले गल करते हैं, इन्होंने कानून आप पास करे, इन्हें नरेंद्र इन्हें जोड़ा है केजरीवाल साहब जी, वो नरेंद्र मोदी ने रल के काम करता, वो तो बी टीम है BJP की, और ये कि गल करते यार मैं हैरान है बंदे दे। बार-बार एलीगेशन लगदे ने, बार-बार एलीगेशन लगदे ने बी टीम दे, सो उन्होंने गल कीती है तो मैं भी गल जोड़ूंगा नाल। गैजेट नोटिफिकेशन जारी कीता सीगा केजरीवाल सरकार ने, जदों हले संघर्ष दिल्ली नूं चलिया नहीं सी, 26 नवंबर नूं जाना सी, 23 नवंबर नूं गैजेट नोटिफिकेशन जारी कर दिता जांदा कानूना। तुसीं किवें कहिंदे आम आदमी पार्टी किसान है? कोई गैजेट नोटिफिकेशन नहीं होया हैगा, जिहड़ा इह कहिंदे आ बी टीम जिहड़ी आ, दस दिन भी किहदी बी टीम आ सी, किस दी बी टीम आ सी, ठीक है। कदी कहिंदे आ फलाने दी बी टीम आ जी, कदी कहिंदे आ ढिमके दी बी टीम आ जी, बी टीम तां दस्सो सी किस दी आ, कोई एक आपदा तो स्टैंड रखो यार, ठीक है भाई। बी टीम अगर बनाना ही आ तो किसी एक का बना दो ना, बार बार आपके बयान क्यों बदल दौ। असी बी टीम हैगी बेरोजगारा की,
ठीक है, असी बी टीम हैगे हाँ, जिहड़े आम आम लोग ने जिहड़े अज रुलदे पए ने, असी बी टीम उहनां दी आ, असी प्रायोरिटी दे नाल उहनां दे नाल खड़े हाँ, अज किसानां दे नाल भी असी खड़े हाँ, हर एक बंदे दे नाल, हर एक वर्ग दे नाल असी खड़े हाँ। अगर साडे उत्ते इस तरह के बी टीम वाले जिहड़े इल्जाम ने, यह सारे के सारे गैर बुनियादी ने, इहनां दी कोई बुनियाद नहीं आ, यह सिर्फ आपदे आप नूं आपदे आप नूं तसली देण दे लई है। पार्टियां जिहड़ियां ने यह इस तरह के टकसौंसले जिहड़े ने उह बणाउंदियां ने, इस तरह का कुछ भी नहीं है। आम आदमी पार्टी बिल्कुल स्पष्ट, और आम लोगों को पता है कि आम आदमी पार्टी बिल्कुल स्पष्ट तौर पर मैदान के उतरी हुई है। अज हर एक बंदा जिहड़ा है उसके जुबान के उत्ते आम आदमी पार्टी का नाम है, और आम आदमी पार्टी आने वाले समय के पूरे भारत के अपना झंडा बुलंद करेगी। आम आदमी पार्टी जो आई है वह नारा की सी, और धरने के कौन बैठा से अन्ना हजारे, और दूजी जी साथी से बीबी किरण बेदी, जी किरण बेदी से वह कितने है, और किरण बेदी अज इन्होंने गवर्निंग लाई हुई है, और जोड़ा इन्हों का अन्ना हजारे है वह लभदा नहीं। उन्हें रल के सरकार बनाई सी बीजेपी नाल, और इन्हों का पूरा वो सैटिंग से प्ली प्लैन काम से, वो तदी सरकार की बनिया नहीं, लोगों ने तो जुत्तियां मारनिया से, उत्थे होया कि तुम आप देख लो। अज मेरा भाई आम आदमी पार्टी को कहता, कांग्रेस पार्टी को कहता भी किसान देसी नहीं, मैं कहना जाके पिंडां च लोगों को पुछो, तुम लोगों गल करो, किसान ना गल करो, मुद्दों की राजनीति करो, आप कि गलों पै गए यार। लेकिन मैं दोबारा फिर भरावानों को कहना चाहना भी जो गल करनी है किसानी तो करो, बाकी मुद्दे सारे छड़ दो, अज किसान पहला, साडे भरा पहला, साडियां जानां जरूरी आ किसानां दीआं, बाकी सारा कुछ बाद च तुना जी। हाँ जी मौका जी, गल इस तरह है, इतने ड्रामा कुछ करते दिल्ली जाके ड्रामा कुछ करते हैं। देखो यह कहें जी असी पंजाब दे विच जिहड़े तीनों ऑर्डिनेंस लागू नहीं किए, यह तुहानूं मैं अखबार दिखा देना पढ़ लो, कहिंदे पंजाब सरकार ने लागू किए विवादित कानून किसी नूं नहीं लगन दित्ती भनक, कहिंदे झोने की हुई केंद्रीय कानूनों तहत खरीद ते भविख च भी हर फसल की खरीद की जाएगी भारत भूषण आशु। यह दोनों देखो हिंदी च भी ते पंजाबी च भी लगी हुई है, कहिण दा मतलब है हाथी के दांत दिखाने के और खाने के और, किसानों नूं भड़का के उकसा के बिठाता इन्होंने दिल्ली च, इत्थे कानून करते लागू। मंत्री जी खुद कह रहे हैं कि ऐतकी 25% वध सेल हुई है, जिहड़ी वध प्राइज मिले है किसानों नूं, अते आने वाले टाइम च भी जिहड़ी है केंद्र सरकार दे नवे कानूनां दे अधीन ही परचेज की जाऊगी। यह मंत्री भारत भूषण आशू जी जिहड़े ने कांग्रेस पार्टी दे ने, किसी होर दे नहीं ने, या कह दें कि कांग्रेस पार्टी दे नहीं ने, पहला है बयान दे के प्रेस कॉन्फ्रेंस दे के दो तीन दिन बाद पलटी मार जाते हैं कि मैं तो किया ही नहीं, ऑन द रिकॉर्ड इन्होंने गल कही अखबारों चाहिए कि असी नहीं कहते। दूजी गल यह कहें कि जी है कि बीजेपी जी है एंटी फार्मरस है, जे बीजेपी एंटी फार्मरस होंगी ना किसान हितैषी कानून लैके ना आती। दूजी गल यह करते ने कि जे बीजेपी एंटी फार्मरस होंगी तो इन्हों के मंत्री इतने पंजाब लागू ना कर देंगे, केजरीवाल साहब उत्थे लागू ना कर देंगे। 2022 का इलैक्शन देखते दे हुए टोटल पोलीटिकल स्टंट हो रहा है कि किस तरह भारतीय जनता पार्टी नूं पंजाब च सरकार बनाने तो रोकया जाए, कांग्रेस पार्टी अकाली दल ते आम आदमी पार्टी है तिन्नों का ड्रामा चल रहा है टोटल। जवाब लवेंगे, पहला तुसीं मैनूं दसो देश का प्रधानमंत्री सब तो उपर है जां देश की फौज उपर है? देखो जी प्रधानमंत्री का अपना लैवल है, फौज का अपना लैवल है, देखो जुडिशरी एडमिनिस्ट्रेशन सारे का अपना एक थम होंगे है, अपना अपना लैवल। किसी की गल की है, उन्होंने बंब ना उड़ाने की कोई गलबात की है, सो सानू नहीं जानकारी, बंब ना उड़ान की ओपन न्यूज फुटेज जी न्यूज फुटेज चल रही ओपनली पंजाब सरकार सुती है 15 दिन तो ऊपर हो गए। देखो वो गल भी पूरी कर लें, 15 दिन तो ऊपर हो गए, अजे तक परचा उस लेडी के उपर नहीं होया, उन्होंने बचाने की कोशिश की जा रही है। मोहाली दे विच किसी गैर समाजिक तत्वों ने उपरली उत्थे पोस्टर लाए थे, कैप्टन अमरिंदर सिंह जी नूं जानो मारन की धमकी दी सी, एक दिन दे विच वह अनपछाते बंदियां दे उत्ते परचा हो गया, ठीक है। इत्थे प्रधानमंत्री नूं धमकी जिन्हें लेडी ने दी 15 दिन तो उपर हो गए, न्यूज़ फुटेज कोल पई है, अजे तक पंजाब सरकार सुती पी है, DGP साहब सुते पे ने, CP साहब सुते पे ने, कित्थे है कानून व्यवस्था? UP की गल कर लई है, UP दे विच उत्थे दे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने किसी ने धमकी दी थी, उत्ते परचा भी हो गया, अरेस्ट भी हो गया। कहने का मतलब है क्योंकि इतने कांग्रेस की सरकार है तो प्रधानमंत्री नहीं है, परचा नहीं करवाओगे मुख्यमंत्री गल है, भावें मुख्यमंत्री है, भावें प्रधानमंत्री है, भावें किसी पार्टी का कोई MLA MP काउंसलर कोई भी है, कानून व्यवस्था मेनटेन करना कैप्टन साहब की ड्यूटी है, पंजाब सरकार की ड्यूटी है, वो तो विफल ने। इतने बंदूक ना कहने मुताबिक लेडी ने धमकी दी,
ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪ੍ਰੂਫ ਵੀ ਹੋਣਗੇ ਅਸੀਂ ਐਗਰੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਸਵਾਲ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆ ਉਹਨੇ ਧਮਕੀ ਦਿੱਤੀ ਆ ਅਰਨਬ ਗੋਸਵਾਮੀ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਪੱਤਰਕਾਰ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਂ 'ਤੇ ਬੀਜੇਪੀ ਦਾ ਬੁਲਾਰਾ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਵਾ, ਉਹਦੀਆਂ ਚੈਟ ਵਾਇਰਲ ਹੋ ਗਈਆਂ ਕਿ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਪਰਚਾ ਦਰਜ ਕਰਾਉਣ ਲਈ ਸਾਰੇ ਸੀਪੀ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਜਾਊਂਗੇ। ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਬੇਬੁਨਿਆਦ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾਉਂਦੇ ਹੋ ਗੋਦੀ ਮੀਡੀਆ ਗੋਦੀ ਮੀਡੀਆ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਤੁਹਾਡੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਜਦ ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹੜੇ ਮੀਡੀਆ ਕਹੀਏ? ਮੀਡੀਆ ਜਿਹੜਾ ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਨਿਊਟਰਲ ਗੱਲ ਕਰੂੰਗਾ, ਮੀਡੀਆ ਜਿਹੜਾ ਨਿਊਟਰਲ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉਹ ਪੱਖ ਲਵੇ ਸਾਰੇ ਪਾਰਟੀ। ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਗੱਲ ਰੱਖ ਲੈਂਦੋ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਆ ਕੇ ਬੀਜੇਪੀ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਗੱਲ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰ ਲੈਂਦੋ ਪਹਿਲਾਂ, ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ 'ਚ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਬੋਲਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰ। ਬੀਜੇਪੀ ਵਾਲਿਆਂ ਕੋਲ ਬੀਜੇਪੀ ਦਾ ਪੱਖ ਸੁਣ ਲਿਆ, ਕਾਂਗਰਸ ਵਾਲਿਆਂ ਕੋਲ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਸੁਣੋ, ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਸੁਣੋ, ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਇੰਟਰਪ੍ਰੇਟ ਉਹਦੇ 'ਚ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਮੀਡੀਆ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿਊਜ਼ ਲੈਣੇ, ਉਹ ਪਬਲਿਕ ਨੇ ਡਿਸੀਜਨ ਕਰਨਾ ਕਿ ਕਿਹੜਾ ਸਹੀ ਹੈ ਕਿਹੜਾ ਗਲਤ। ਤੁਸੀਂ ਅਖਬਾਰਾਂ ਦਾ ਹਵਾਲਾ ਦਿੱਤਾ ਮੰਤਰੀ ਭਾਰਤ ਭੂਸ਼ਣ ਆਸੂਰਾ ਅਤੇ ਉਹ ਲੋਇਡੀ ਦਾ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਵੀ ਅਖਬਾਰਾਂ 'ਚ ਖਬਰਾਂ ਪਬਲਿਸ਼ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਵੀ ਅਰਨਬ ਗੋਸਵਾਮੀ ਦੀ ਉਹ ਚੈਟ ਵਾਇਰਲ ਹੋਈ ਆ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਹੜੇ ਜਵਾਨ ਨੇ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਸੀਗੇ, ਕੀ ਸਵੇਰੇ ਸੀ ਪੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਦੋਗੇ ਅਰਨਬ ਗੋਸਵਾਮੀ ਦੀ? ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਨੌਲੇਜ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਦੇਖੂੰਗਾ ਕੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਲਿਖਿਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਟਿੱਪਣੀ ਦੇ ਸਕਦਾ। ਇਹ ਹੈਗੇ ਅੰਨੇ ਭਗਤ, ਮੈਂ ਸੁਣੇ ਸੀਗੇ ਅੰਨੇ ਭਗਤ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਇਹ ਅੱਜ ਵੀ ਲੁਧਿਆਣੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੜ ਕੇ ਇੱਕ ਜਿਹੜੇ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਅਸੀਂ ਲੜਾਈ ਲੜ ਰਹੇ ਹਾਂ, 100 ਦੇ ਤਕਰੀਬਨ ਸ਼ਹਾਦਤਾਂ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਬਜ਼ੁਰਗ ਤੋਂ ਬਜ਼ੁਰਗ ਅਤੇ ਬੱਚੇ ਤੋਂ ਬੱਚਾ ਅੱਜ ਦਿੱਲੀ ਦੀ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਬੈਠਾ, ਇੰਨੀ ਠੰਡ 'ਚ ਰਾਤਾਂ ਕੱਢ ਰਿਹਾ, ਉਹਨਾਂ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਅਸੀਂ ਲੜਾਈ ਲੜ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਇਹ ਇੱਥੇ ਲੁਧਿਆਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੜ ਕੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਿਸਾਨ ਹਿਤੈਸ਼ੀ ਕਾਨੂੰਨ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਸੱਭਿਅਤਾ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬਾਤ ਕਹਿ ਰਹੇ, ਕਿਤੇ ਪਿੰਡ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਰੈਲੀ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਨਾ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿ ਦਿਓ ਵੀ ਕਿਸਾਨ ਹਿਤੈਸ਼ੀ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ, ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੜ੍ਹ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਉੱਥੇ, ਕੌਣ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿਸਾਨ ਹਿਤੈਸ਼ੀ ਕਾਨੂੰਨ ਆ, ਇਹ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਵਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ, ਬਾਰ ਬਾਰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ, ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਰਹੇ ਗੱਲ ਕਰਕੇ, ਵੱਡੇ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ, ਸੁਖਬੀਰ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ, ਹਰਸਿਮਰਤ ਕੌਰ ਬਾਦਲ ਇਸ ਕਾਨੂੰਨ ਨੂੰ ਓਕੇ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ, ਇਹ ਅੱਜ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵੋਟ ਬੈਂਕ ਹਿੱਲ ਗਈ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ 'ਤੇ ਆ ਗਏ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਡੇ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਹੈ, ਸੁਖਬੀਰ ਬਾਦਲ ਦੀ ਸਟੇਟਮੈਂਟ, ਹਰਸਿਮਰਤ ਕੌਰ ਬਾਦਲ, ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਜਪਾਈ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਰਹੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਗਠਬੰਧਨ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਹੋਏ ਜੋ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਉਹ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਸ਼ਾਇਦ ਉਹਨਾਂ ਕਰਕੇ ਹੀ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਬੀਜੇਪੀ 'ਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰ ਲਿਆ ਸੀਗਾ, ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਾਲ ਧੋਖਾ ਦਿੱਤਾ, ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਅਸੀਂ 35 ਸਾਲ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਤੋੜਿਆ ਅਤੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਤੋਂ ਵੀ ਲੱਤ ਮਾਰੀ ਆ, ਇੱਦਾਂ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ। ਜੇ ਕਿਸਾਨ ਹਦਾਇਸੀ, ਮੈਂ ਬੀਜੇਪੀ ਵਾਲੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਜੇਕਰ ਕਿਸਾਨ ਹਦਾਇਸੀ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਗਿਣਾ ਦੇ 5 ਗੱਲਾਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਕਿਸਾਨ ਹਦਾਇਸੀ ਆ, ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਵਿਰੋਧੀ ਗਿਣਾ ਜਾਂਦਾ। ਇਹ ਬੰਦਾ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਕਹਿ ਦੇ ਵੀ ਇਹ ਕਿਸਾਨ ਹਦਾਇਸੀ ਕਾਨੂੰਨ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਧਰਨਾ ਲੱਗਿਆ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਵੇਂ ਕਹਿਣਗੇ ਕਰਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਕਰਦੇ ਬੰਦੇ? ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਸਮਾਂ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਕਿਸਾਨਾਂ ਜਾ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰੇ ਯਾਰ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਜੁੰਡੇ ਪੱਟੀ ਜਾਂਦੇ ਆ ਉੱਥੇ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਅੱਤਵਾਦੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੱਖਵਾਦੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਸਾਡੀਆਂ ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਮਾਵਾਂ ਉੱਥੇ ਬੈਠੀਆਂ, ਔਰ ਕਿੱਡੇ ਦੁੱਖ ਦੀ ਗੱਲ ਆ, ਇਹ ਬੰਦਾ ਇੱਥੇ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿਸਾਨ ਦੇਸ਼ੀ ਆ, ਮੈਂ ਕਿਸਾਨ ਹਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਦੁੱਖ ਜੱਟ ਦੇ ਦੁੱਖ ਅਤੇ ਦਰਦ ਦਾ ਪਤਾ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿੱਲੇ 'ਚ ਸਰੋਂ ਕਿੰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਆ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਕਣਕ ਕਿਵੇਂ ਵਿਕਦੀ ਆ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਰਮਾ ਕਿਵੇਂ ਚੁੱਕੀਦਾ, ਇਹ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਯਾਰ, ਇਹਨੂੰ ਉੱਥੇ ਭੇਜੋ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਪੁੱਛੋ, ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਜੀ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਜਵਾਬ ਦੇ ਲੈਣ ਦਿਓ, ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਕਿਸਾਨ ਹਿਤੈਸ਼ੀ ਕਾਨੂੰਨ ਆ, ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਸਾਨ ਹਿਤੈਸ਼ੀ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾਇਆ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆਏ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਮੰਤਰੀ ਆ, ਤੋਮਰ ਹੋਣੀ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਮੰਨ ਰਹੇ ਆ? ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਆ ਜੀ? ਜੇ ਕਿਸਾਨ ਹਿਤੈਸ਼ੀ ਫਿਰ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਦੀ? ਕਿਸਾਨ ਹਿਤੈਸ਼ੀ ਇੱਥੇ ਨਾ ਮੇਰੇ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਨਾ ਮੇਰੇ ਖੱਬੇ ਪਾਸੇ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਕਿਸਾਨ ਹਿਤੈਸ਼ੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ। ਅਗਰ ਇਹ ਕਿਸਾਨ ਹਿਤੈਸ਼ੀ ਹੋਣਗੇ, ਸਟੇਟ ਦੀ ਗੌਰਮੈਂਟ ਚਲਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਟੇਟ ਦੀ ਗੌਰਮੈਂਟ ਚਲਾ ਰਹੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ MSP ਲਾਗੂ ਕਰਨਾ? ਹੁਣੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿਣਗੇ MSP ਅਸੀਂ ਦੇਣ ਲਈ ਤਿਆਰ ਹਾਂ, ਪੂਰੇ ਦਾ ਪੂਰਾ ਬਜਟ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦਾ ਆ। ਕੋਈ ਇਹ ਆਮ ਤੁਹਾਡੇ ਸਵਾਲ ਲਵਾਂਗੇ, ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਤੋਂ ਵੀ ਸਵਾਲ ਲਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਵਾਲ ਲਵਾਂਗੇ। ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਵਿੱਚ ਮਤਾ ਪਾਸ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਚਰਚਾ ਜੁੜੀ ਜਦੋਂ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕਾਨੂੰਨ ਪਾਸ ਕੀਤਾ, ਤਾਂ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਹੋਰੀ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਪੰਚਾਇਤ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਮਤੇ ਪਵਾ ਕੇ ਕਾਨੂੰਨ ਰੱਦ ਕਰਾਵਾਂਗੇ, ਉਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬਣੀ। ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਸਵਾਲ ਪੂਰਾ ਹੁੰਦਾ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦਾ ਸੈਸ਼ਨ ਬੁਲਾਇਆ ਜਾਵੇ, ਸੈਸ਼ਨ ਵੀ ਬੁਲਾ ਲਿਆ, ਮਤਾ ਪਾਇਆ ਜਾਵੇ, ਮਤਾ ਵੀ ਪਾਤਾ, ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਐਗਰੀ ਹੋ ਗਏ, ਸਵੇਰ ਨੂੰ ਮੁਨਕਰ ਕਿਉਂ ਹੋ ਗਏ? ਸਰ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀ ਚੱਲਦੀ ਹੋ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆ, ਹਰ ਇੱਕ ਸਪੀਕਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਮੰਨਦਾ ਆ, ਕੋਈ ਸਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਕਿਸੇ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਵੋਟ ਪਾਈ ਆ ਜੀ, ਵੋਟਿੰਗ ਹੋਈ ਆ ਉੱਥੇ ਬਕਾਇਦਾ, ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੇ ਵੋਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਆ ਤੁਹਾਡੀ? ਮੁਕਰੇ ਇਹ ਨੇ ਨਾ, ਇਹ ਮੁਕਰੇ ਨੇ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਜਾਣਾ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਕੋਲੇ ਜਾਣਾ ਅਸੀਂ, ਤੇ ਮੁਕਰੇ ਇਹ ਨੇ ਨਾ, ਅੱਜ ਵੀ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਤਿਆਰ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਥੇ ਵੀ
सर दूसरे दिन कोई पलटी नहीं बजी हैगी। तुम चीमा साहब का बयान सुन लो, उन्होंने कहा कि साड़ी इतने सुनवाई ही नहीं हो रही। कोई जी मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस से जो गवर्नर साहब नू मिले, सीएम साहब भी सके, अकाली दल के नुमाइंदे भी सके, कांग्रेस सारे सी, तो उत्तों हरपाल चीमा होर ने कहा भी जोड़े बिल पास किए ने साड़ी पंजाब गवर्नमेंट ने, असं उन्हें नाल एग्री हाँ, पर सवेरे पलटी मार दी जाती मुख्यमंत्री सामने कि लत्तां भार नहीं चलदियां उन्हां दियां। सर मेरी गल सुनो, ये जी स्टेट के जी गवर्नमेंट चला रहे हैं कांग्रेस पार्टी वाले, यह दूसरे बंदे की चलनी नहीं देंगे, आम आदमी पार्टी वाले तो चलनी नहीं देंगे, किहड़े विधायक की गल मानते हैं दसो मैनू किसे किसे हुई है जी वोटिंग हुई है हरप्रीत जी वोटिंग हुई है उत्थे वोटिंग हुई है उत्थे बकायदा वोटिंग हुई है। मेरी गल सुनो, वोटिंग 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 तो बाद वोटिंग तो बाद यह मुकरे ने, अज भी साड़ी पार्टी तो जाने लिए तैयार आ, किसानों के नाल खड़ी आ, हर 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 एक वर्ग के नाल के आए ने जी उत्थे धरना प्रदर्शन भी करके आ, राष्ट्रपति उहदा कोई नाल क्यों नहीं गए है, कौन कौन जी धरना कांग्रेस पार्टी सरकार गई है से तुसी नाल क्यों नहीं गए, पुछो पुछो चीमा साहब नू, पुछो चीमा साहब नू, साडे जवाब दिओ ना, असीं थोड़ा जवाब तुसीं जवाब दिओ ना, आम आदमी पार्टी नुमाइंदे तुसीं खड़े हो इत्थे, एलओपी नहीं खड़े इत्थे, ना कैप्टन अमरिंदर सिंह खड़े, ना सुखबीर बादल खड़े आ, ते ना अमित शाह खड़े ने इत्थे, तुसीं खड़े हो। साडी पार्टी इन्हां दे नाल बिल्कुल ही सहमत सीगी उस वक्त, सहमत सीगी राष्ट्रपति कोल क्यों नहीं गए जदों नाल जाणा सी, पिछे हट गए ने, ये आप पिछे धरना प्रदर्शन करके आए आ, उस टाइम मेरी गल सुनो विधानसभा दे विच गल्लां इन्हां ने कुछ कीतियां, बाहर आके गल्लां कुछ होर करदे ने, ठीक है, ये इन्हां दीआं दोनों गल्लां दे विच मैचिंग नहीं सी हो रही, इस करके इस चीज़ नूं पिछे हटना पिया, पर ये जिहड़ी जिहड़ी स्टेट गवर्नमेंट आ, स्टेट गवर्नमेंट नूं अपना पक्ष बिल्कुल स्पष्ट रखना चाहीदा सी उस टाइम कि असीं हाँ किसानां दे नाल आ, ठीक है, ये ओह गल कुछ होर करदे, उस तों बाद पलटी मार जांदे ने, पलटी मारन दा कम्म इन्हां दा आम आदमी पार्टी दा नहीं, आम आदमी पार्टी दिल्ली दे विच भी अज स्पष्ट चल रही आ, पंजाब दे विच भी अज स्पष्ट चल रही आ। देखो जी ए अकाली दल वालिया ने कहा कि तोमर साहब अमेंडमेंट लिए क्यों तैयार होए, किसानों कुछ डाउट सके कि यह चीज़ जा सकती है, यह चीज़ जा सकती है, उन्होंने अमेंडमेंट लिए तैयार ले, कितने कानून वापस लैन की गल नहीं की, नौ नौ लगातार मीट, एक मिनट मैं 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 पहले गल कंप्लीट कर लें दो, नौ राउंड ऑफ मीटिंग मीटिंग्स हो गई, नौ एक मिनट बोलन नहीं देना, बोलन नहीं देना, नौ राउंड ऑफ मीटिंग्स, नौ एक मिनट गल सुन, एक मिनट, नौ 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 राउंड ऑफ मीटिंग्स हुई, जो भी उन्होंने डाउट सके वो क्लीयर कर, गल हुई, कानून किसी हालत वापस नहीं होना, बिल्कुल किसान नेता जी अजे कानून लैके क्यों उन्हें जो इतनी अमेंडमेंट्स करनी है, देखो यह कह रहे हैं डाउट है, चीज खत्म हो चुकी है, कैप्टन अमरिंदर सिंह बादल मैंबर ऑफ द स्टैंडिंग कमेटी, मनप्रीत बादल इन्होंने फाइनेंस मिनिस्टर कांग्रेस स्टैंडिंग कमेटी के उत्ते साइन करके ने गल्ला की करते हैं, उतो ए वे कि इन्हों हो गया कि देखो जी बीजेपी ने पास करता कि बीजेपी की वैल्यू ना बन जाए, इस करके भड़कान वाले पास लगे ने, दो एलीगेशन ने, एक एलीगेशन भारत भूषण आशूहर लगाया भी स्टेटमेंट दी गई थी जो कानून ने पंजाब लागू हुए हैं, खबर का हवाला दे रहे हैं, दूजा जो मीटिंग हुई थी मनप्रीत बादल होर साइन करके ने गल करते हैं, ये जिहड़े भाई साहब गल करते हैं भारत भूषण आशू जी की, वह साडे कैबिनेट मिनिस्टर ने और बड़े सत्कारयोग ने, यह बंदा जिथे खड़ा अज इहनू देखना चाहिए भी ये किहदी देण आ, ये बीजेपी ने आके बनाता जिथे जिहदी जिहदी गल करदा जिहड़ी मार्केट च आपां खड़े हाँ उत्थे डिवेलपमेंट देख लो, बाकी दूर जाण दी गल आ, और इत्थे ही इत्थे ही इत्थे ही ये बंदे कर रहे हैं, और नंबर दो ते और नंबर दो ते जिहड़ा बंदे आम आदमी पार्टी दे आ केजरीवाल साहब का बयान है, केजरीवाल साहब का बयान है, वह कहता भी फौज तो फौज लाओ बार्डर से और वैलेंस क्रिएट करे इन खालसा नहीं छुपया किसानों के आ, बीजेपी का बयान है केजरीवाल साहब का मेरे को, दोनों बंद अखा खोल गल करनी चाहिए आ, और देखना चाहिए भी इतने जो पंजाब माहौल है वह किसान हदेशी है, लोग सामने खड़े हमदर्द है, लोगों से बड़ा दुख तो दर्द है धुना जी, अकाली दल ने हाँ मारिया मारना चाहिए चंगी गल, मैं शलाघा करता और मैं इन्होंने भी कहना भी परमात्मा बुद्धि बख्शे दोनों बंद, चाहे वह बीजेपी है चाहे वह आम आदमी है, आ मेरे को बयान है, ये केजरीवाल साहब ने बयान दिता, और की कहना केजरीवाल साहब यार, जां तां बंद कर दो तुसीं, जां मेरी गल सुन लो, मेरी गल सुन लो भाई साहब, थोड़ा समझ देवे तुम, आ मेरे को बयान दिता केजरीवाल साहब ने भी बैलेंस क्रिएट करे खालिस्तानी बिच बड़े हुए अपने किसानों के, बिल्कुल बड़ी दुखदाई की गल है, ऐसी कोई गल नहीं, कोई खालिस्तानी नहीं, कोई वो होर बंदा नहीं गया, और जोड़े मेरे बीजेपी के भाई साहब आ बड़े मेरे भरा बलबली ने दिल च बड़े किसान आदर्शी होने का नारा मार रहे हैं, मैं कहना मेरे नाल चलन, आप टिकरी बार्डर से या शिंगू बार्डर से जाने ये जाके दस दिन किसान आदर्शी है, मैं कहना कल मैं सारे टप्पर से सरोपा पा लूँ बीजेपी तो, यह पांच दस दिन भी असं उन्हें नाल आ गल आ, जे इन्हें हुड़िया ना बिगाड़ता कि गल करता बंदा यार, चैलेंज पहला भी चैलेंज होया, पहला भी चैलेंज होया, थोनू भी प्रधानमंत्री की फोटो चक के पिंड च गेड़ा कढ़ दो बीजेपी का झंडा लैके, सो अज फिर गल हुई है, सीधी है किसानों ने उत्थे कहा कि कोई भी पोलीटिकल पार्टी का बंदा उत्थे ना आवे,
असी उत्थे क्यों जाइए, साढ़े सेंट्रल मिनिस्टर सारे बैठे ने। एक मिनट पहला गल थोड़ा जा ना अपना सा शब्दावली के उत्ते कंट्रोल करो, शब्दावली के उत्ते मैं तरीके गल कर रहा, शब्दावली के उत्ते कंट्रोल करो। गल इस तरह हैगी है, गल इस तरह हैगी है, जब किसानों ने कहता कि कोई उत्थे पोलीटल बंदा ना जाए, कोई पोलीटल बंद जाने का मतलब ही है नहीं, वो किसानों का एक मिनट किसानों का अंदोलन है ना, मीटिंग हो रही है ना, सेंट्रल मिनिस्टर से मीटिंग हो रही है ना, बस वो मीटिंग हो रही है, आप हल निकलूगा। बीजेपी कहना चाहता भी कानून वापस नहीं होगा, तेरे अख्तियार च नहीं है भरा, तू कह रहा कानून वापस नहीं होगा, ये जिन्हें कहना वो कहे, तू ना ये गल कहे, तेरे को अख्तियार है कानून वापस होवे ना होवे, ते ऐदा दी गल ना करो। जिहड़ी दूजी गल जिहड़ी मोदी दी गल कहिंदे आ वी मोदी अज तक मोदी ने एक मिनट गल जिहड़ी गल अज तक मोदी ने कही आ दसो किहड़ी पूरी होई आ, जदों नोटबंदी हुई सी कहिंदे 50 दिन ठीक हो जूगा, जदों पहलां वोटां 'च खड़े सीगे कहिंदे 50 दिन दिओ सानूं देश दा हुलिया बदलूगा, मैं किसान का बेटा हूँ किसान के कर्जे माफ़ कर दूंगा, अज तक कीता की आ, ट्रैक रिकॉर्ड देख रहे हैं ताही रौला पा रहे हैं थोड़ा ट्रैक रिकॉर्ड। कैप्टन साहब ने कहा कहते पंजाब मिनट भाई साहब एक मिनट गल कर, कैप्टन साहब ने कहा किसानों का इतने लोन माफ कर देंगे, कि माफ किया कि माफ किया, मोदी साहब ने उन्होंने अकाउंट खातों में पैसे नहीं पाए, साबित कर दो कानून वापस ले लो, मना के किसान करके खाली पाड़ते हैं और अंदर नोटिफाई कर लेंगे, दिल्ली असेंबली नोटिफाई कर लेंगे, पाड़ के ड्रामा कर देंगे खाली। सिंपल सवाल है, एक मिनट जी, सवाल बोल, सिंपल सवाल है, एक मिनट सिंपल सवाल है जी, किसी ने नहीं किया उसे जाके बैठने लिए, सिंपल सवाल है, तुसी हुने आप कहा भी उस अंदोलन दे विच किसी पोलिटिकल पार्टी नु जान नहीं दिता जा रहा, इट मीनस जान नहीं दिता जाएगा उन्होंने, हां नहीं जान दिता जाएगा तो उत्थे जा भी नहीं कोई रहा, इट मीनस ओ जिहड़ा एक मिनट भाई साहब गल जिधर होंदा उधर कर लेंदे, एरा मतलब ए आ भी जिहड़ा ओ किसानी अंदोलन है ओ निरोल किसान किसानी अंदोलन किसान कह रहे हैं सानू फायदा नहीं चला, तुम धक्के फायदा क्यों दे रहे हो, मेरी गल सुनो, वो किसान की कल्ले 32 पंजाब की जथेबंदियां इंचार्ज ने, जथेबंदियां बैठी हैं उत्थे, पूरा इंडिया नहीं है, पूरा इंडिया नहीं, देश दे पर एक मिनट, देश दे प्रधानमंत्री ने पूरा देश चलाना, कल्ला पंजाब नाल पूरा देश देश नहीं चलता, इस करके सारे जथेबंदियां, आप एग्रीकल्चर स्टेट है जी, जिहड़ा अनाज पैदा करदा पंजाब ते हरियाणा पैदा करदा आलवाड़ च, इहदी जिहड़ी हैगी आ तुहानू पता डाटे कढे होए आ, और इह बंदे नूं इह नहीं पता यूपी च होया अपने बिहार च होया, वह की हाल होया देखो तुसी, वो इत्थे लेबर करन आउंदे आ, जे साडे लागू हो गया असी बिहार च बच्चे लेके जाया करांगे ट्रेनां ते, उत्थे आ के लेबर कराया करांगे, ये बंदे दी करतूत करके, इन्हां दी करतूतां करके, इहदा कदे दिल्ली प्रधानमंत्री रोड ते नहीं गया होणा, इहनूं गल दा की पता, तुसी लीडर नाल गल एप्लीकेशन लगाए ने, थोड़े एप्लीकेशन लगाए ने, मिलिया नहीं होणा तुहानूं, आ जाओ करे, केजरीवाल होरां दा कोई बयान आया वा, भी उत्थे खालिस्तानी एलीमेंट बैठे ने, माहौल विगड़ सकदा, किदा मैं समझिया नहीं तुहाडा, एक मिनट फोटो गल्लां नहीं, सवाल पूरा हुण दो, उन्होंने एप्लीकेशन लगाया वा भी अरविंद केजरीवाल का कोई बयान आया वा जिहदे विच उन्होंने कहा भी खालसानी कौन कहता है, अरविंद केजरीवाल कदे भी इस तरह का बयान नहीं दे सकते, बहुत ही सुचुजे और सुलझे हुए विद्वान बंदे ने केजरीवाल साहब, अगर सवाल का दायरा तो मर्यादा होनी चाहिए है जी, अगर कोई इस तरह कहता तो उसके कहने के नाल ही कोई गल बन जाए, जे कोई पब्लिक सवाल करना चाहता किसी पार्टी को मर्यादा चाह के इतने सवाल कर सकता वा, आओ भीर जी सर मेरा नाम पंकज गुप्ता, मैं इंश्योरेंस सेक्टर जॉब करता है,
और साढ़े पिता जी किसान ने। मैं ना बीजेपी के शख्स कौन ने, मैं बीजेपी के शख्स तो सिर्फ ये पूछना चाहना जो तो मोदी साहब जो तो कहते हैं असी किसान ये किया असी किसान ये किया, मैं कहना मैं मोदी के मूत नाल इतने सराभा नगर मुछा बनाऊँ उन्होंने ये पूछ लो झोना कि मंथ च बीजा आता कदों वढ़िया आता किन्नियां किस्मां ने कणक की किस्म है कि स्प्रे पैंदी हैगी बैठ के उदानियां सर एक मिनट बैठ के दो मिनट उदानियां वानियां नाल उहदे जहाजां च वोटां मंग के मोगे एडे वड्डे स्ट्रोक बनाते पुछ के देखो साढ़े बाप नूं किन्नी कमाई किवें धुप्पां च मारदा मोदी कोटां च बह के घूम लैंदा आखे मोदी की माँ ने 4000 रुपये लाइन च लग के कमाया सर मीडिया नूं दिखाता मोदी की माँ नूं ये भी दिखाओ ना मोदी की माँ हल चक के हल बांधी कदे दिखाया किसान की मजबूरी समझो आ हरी पग वाले वीर जी मैनू नहीं पता कि पार्टी के इन्होंने जो कहा ना किसान जेड़ा अकाली दल तो नहीं हरी पग वाले कांग्रेस पार्टी तो चलो जो भी मेरा इन्हों के सवाल तो बिल्कुल है ये कहें असी किसानों ये कर देंगे वो कर देंगे अज यूपी बिहार के किसान पूछ के देखो वाकई साड़ी यूपी ट्रक भी चलते हैं बसा भी उतों का किसान रोंदा कहता जो मंडीकरण खत्म होया इन्होंने ऐसी तो ऐसी फिर के रखती है देश की। देखो जी मेरी गल है इन्होंने कहा मोगे भी अडानी जगह दी अडानी जगह किन्ने दी अडानी जगह श्रोमणी अकाली दल ने दी मैं तुम्हें फोटो दिखा देना बादल सुखबीर बादल बिक्रम सिंह मजिठिया उद्घाटन कर रहे हैं और रजिस्ट्री के पैसे अकाली दल वाले दे रहे कोई बीजेपी वाला नाम लिखा सर जी जिदा तुहाडे घरे मोदी दे फोटो पई ना मेरे फादर साहब जी ज्ञानी जल सिंह ने सोफे से बैठे रोटी खाने के फोटो ने बलूका साहब मेरे ताया जी की थां ते लगते ने इन्होंने अकाली दल की वादे किए बाद अकाली दल ने क्यों लत्त मारी बीजेपी के जवाब दोगे दा विधानसभा सीटां जो सही तालमेल अकाली दल उदो तुहानू 20 तों वध सीटां क्यों नहीं मिलदियां जे तुहाडे च पहले दम हुंदा पहले गठबंधन तोड़ दिंदे चावला अपने मलीपुर कलां जिला लुधियाना ये कहते 10 साल मोदी सरकार ने काम किया जिन्हें अपने देश के प्रधानमंत्री बने आ जिहड़े अपने डॉक्टर मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री बने सन वधिया प्रधानमंत्री बने अमेरिका कनेडा सारे तारीफ की जिहड़ा मोदी प्रधानमंत्री बनया सब तो माड़ा प्रधानमंत्री बनया इन्हें चाह भी औकात दिखाती इन्हें ठीक है जिहड़ी जमीन आ किसान साडी मां वा मेरी गल सुनो जिहड़ा अपने पंजाब हरियाणा ये अपने दिल्ली जाके बैठे आ सिर्फ पंजाब ने उत्थे जाके धरना लाया किसानों ने पंजाब हरियाणा ऑल वर्ल्ड सारा सवाल करो प्लीज शॉर्ट सवाल करो मैं सवाल एक करना चाहना जिहड़ा मोदी आ जिहड़ा अडमानी अंबानी के थले लग गया उन्हें पूरे पंजाब की ऑल वर्ल्ड की उन्हें जमीन बेचनी आ लोगों को भुखे मारना आप तो भुखा मरे मरिया जिहड़े साडे किसान आ उन्होंने भी उन्हें भुखे मारना सिंपल एक मिनट सवाल पूरा सिंपल तीन बंदे भाई जाओ तुम तीन बंदे अपने इतने खड़े किए तीनों बंदे थोड़े अवरोध च भुगते ने पब्लिक ओपीनियन की आ तुहानू समझनी चाहिए हुण तुहानू यह काले कानून वापस लै लेने चाहिए आ मैं तुहानू बार बार कह रहा हर बंदे का डेमोक्रेटिक राइट है क्वेश्चन करन दा वो कर रहे हैं बिल्कुल वो जायज़ ने अपनी जगह पर गल पूछ रहे हैं कहने का मतलब है यह जो कहते हैं ना कि कानून जोड़े है काले कानून है हमेशा ना कोई कानून नवा लागू होंगे ना वो 5-6 महीने लगते वो असर नज़र आते हुए ए एप्रीहेंशन एक मिनट पहला गल ना कंप्लीट हो लेंदी अगर वो कटने तो फिर तुम बोलो फिर रहने दो मैंने बोलने की लड़ ही एप्रीहेंशन एक मिनट भाई साहब पहला गल कर लें दो ए ना गल अपनी मारने पर एप्रीहेंशन के उत्ते इतने प्रोटेस्ट होंगे ने अजकल कि एप्रीहेंशन कल ए होजूगा जब होगा तो बह जाओ प्रोटेस्ट अज हो तो नहीं गया अडानी लै जाऊ अंबानी लै जाऊ लैंड मेरी है मैं नहीं बेचना चाहता कि हिम्मत लै जाए मेरे को लैंड लै जाए कमाल की गल इंद्रपाल जी मैं एक गल तुम दसदा मैं तो खाना रोटी तो नाले पीना मझ का दुध ये खाते हैं गोहा तो पीते मूत फर्क अपने जी इन्ना की है फर्क अपने जी इन्ना की है ये भाई साहब नूं बंदे ये हुण इलैक्शन होनी है कारपोरेशन की थोड़ा पता नगर निगम की इन्हों बंदे ने मिलते फड़ दिया तू खड़ जा वो कहते चोन छाने कहना कमल दो बंदा भज जाता क्यों क्योंकि भीरे लोगों ने छित्र फेरने पिंडा च लोग अके पे आ इन्हें जूत पतंग बहुत होना बंदा कोई मिलता नहीं और ये आदि हो चुके हैं गालों के कुट खाण के मैं कहना हरेक ने तुम देखिया इन्हें खट्टर भजाता
और इन्हों का जोड़ा मंत्री से परसों उ भी हरियाणा भजाया जे इतने एक नैशनल रोड आट पट दी ना ये नैशनल है तो मेरे से परचा दर्ज हो जाना इन्होंने ये नैशनल रोड है NH1 जिहड़ी कि मैं कहना सारे अपने पूरे इंडिया नू जोड़दी है इन्होंने रातों रात खट्टने वो पट्टी लोग बिच डिगी जाण इह बंदियां दा कोई स्टैंड नहीं बड़े दुखदाई की गल है ये साडे भरावां नू किसे नू अतवादी कह दिंदे किसे नू बखवादी कह दिंदे 100 बंदा मर गया नरेंद्र मोदी ते तोमर ते जिहड़ा इन्हां दा हैगा मिनिस्टर अपना दूजा आह गृह मंत्री उन्हां तिन्नां दे परचा दर्ज शाह ते तिन्नां दे परचा दर्ज होणा चाहीदा 100 बंदा मरेगा और बिचे इह बंदे ते होवे बिचे दे होवे पब्लिक चों सवाल करना चाहुंदा जी भाई कोई होर बंदा सवाल करना चाहता कोई शॉर्ट सवाल करना चाहता मेरा भीर इतने आके मर्यादा सवाल कर सकता शॉर्ट सवाल हूँ जरा। हाँ जी देखो जी ये जिन्निया भी पार्टियां दे नुमाइंदे ने इत्थे आए ने ये सारे गल्लां नूं उलझाई जांदे ने आम लोगों की तो कोई गल करदा ही नहीं आ किसानां दी कोई गल करदा ही नहीं आ किसानां दी गल तां करो तुसीं ये जिस तरह भाई साहब कह रहे सीगे वी किसान ने जिहड़े किसान हितैषी बिल ने किहड़े पासे हितैषी बिल ने दसो मैनूं हितैषी बिल हुंदे तां उह उत्थे जा के ठंडां दे विच इन्नी इन्नी ठंड पै रही आ असीं नोटिफिकेशन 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 जारी होया हरप्रीत जी तुहानूं शायद जानकारी नहीं हैगी देखो मैं नहीं नहीं एक मिंट मैं कांग्रेस पार्टी अकाली दल या आपका नुमाइंदा नहीं मेरे को प्रूफ है 23 नवंबर में गैजेट नोटिफिकेशन थोड़ी सरकार ने जारी किया कोई झूठी खबर नहीं थोड़ा नोटिफिकेशन सरकारी नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन जिहड़ा है सरकार देखो केंद्र शासित राज आ वो ऑटोमैटिकली हो जाता उसनों रोक दिता गया सीगा वो ऑटोमैटिकली हो जाता है उसनों रोक दिता गया लेकिन इतने इतने स्टेट गवर्नमेंट आ जिहड़ी ये रोक ही नहीं पा रही ये तो आप आ देखो आप लागू करवा रहे हैं जो सीटा दे के विरोधी धिर के लीडर बनाया 5-7 MLA नाल दी नाल बिक गए इन्हां दे कदे कांग्रेस वाल चल गया इस्तीफा देने लग गए हुण फिर वापस आ रहे वापिस आ रहे ने वापिस आ रहे ने हुण मिन्नत कर करके ऐ ना करो ओए ढीठ पार्टी गल्लां लोकां नूं क्लीयर हो गया भी पंजाब च इहनां दा कोई आधार नहीं गा ऐवें मुद्दा ना बनाओ अज कल किसानी दी आ ਤੁਸੀਂ ਲੀਡਰੀ ਨਾ ਕਰੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸਾਨੀ ਅੰਦੋਲਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣਾ ਸਕਦੀ ਆ ਹੋਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਸਕਦੀ ਉਹ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਦੇਣਾ ਇੰਦਰਪਾਲ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਵਾਲੇ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਬੜੇ ਉੱਚੋ ਜਿਹੇ ਪੈਂਦੇ ਆ ਨਵੇਂ ਲੀਡਰ ਆ ਜੋਸ਼ ਆ ਨੌਜਵਾਨ ਆ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜ ਕੇ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਕਿੰਨੇ ਕ ਦਾਣੇ ਆ ਔਰ ਮੈਂ ਭਰਾ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹਣਾ ਵੀ ਮੇਰੇ ਛੋਟੇ ਵੀਰ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਤੁਹਾਡਾ ਬਕਾਊ ਮਾਲ ਸੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਵਿਕ ਗਏ ਸੀ ਤੁਹਾਡੇ ਪਤਾ ਤੁਹਾਡੇ 5 MLA ਭੱਜ ਗਏ ਤੁਹਾਡੇ 5 MLA ਭੱਜ ਗਏ ਔਰ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਟਿਕਟਾਂ ਇੱਥੇ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਵਿਕੀਆਂ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਉੱਥੋਂ ਦਾ ਇੱਥੇ ਇੰਚਾਰਜ ਲਾਇਆ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਇੰਚਾਰਜ ਲਾਇਆ ਸੀ ਪਿਛਲੇ ਵਾਰ ਜਦੋਂ ਅਕਾਲੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਸੰਜੇ ਸਿੰਘ ਉਹਨੇ ਜੋ ਸਾਡੀਆਂ ਧੀਆਂ ਆਪਣੇ ਦੁਰਦਸ਼ਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਸਾਡੀ ਮੈਂ ਨਾਲ ਹੀ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਦੀ ਇੱਕ ਸਾਡੀ ਲੜਕੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਕੀਤਾ ਔਰ ਕਿੰਨੀਆਂ ਲੇਡੀਆਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਆਈਆਂ ਲੇਡੀਜ਼ ਆਈਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਬਲੇਮ ਲਾਏ ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਪਾਰਟੀ ਵਾਲੇ ਹੈਗੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਵਾਲੇ ਇਹ BJP ਨਾਲ ਪੂਰੀ ਗਾਂਠ-ਸਾਂਠ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਰਲ ਕੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਦੇ ਆ ਪ੍ਰੀ ਪਲੈਨਡ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਔਰ ਉਦੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀ ਹੋਇਆ ਹੁਣ ਕਿੱਥੇ ਆ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਆ ਜਿਹੜਾ ਬਹਿੰਦਾ ਸੀ ਧਰਨਿਆਂ ਤੇ ਉਹਦਾ ਕੀ ਨਾਂ ਸੀ ਅੰਨਾ ਹਜ਼ਾਰੇ ਔਰ ਕਿੱਥੇ ਆ ਕਿਰਨ ਬੇਦੀ ਉਹ ਉੱਥੇ ਗਵਰਨਰ ਲਾਤੀ ਤੇ ਉਹ ਦੂਜਾ ਸੌਂ ਗਿਆ ਹੁਣ ਉੱਠਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿਖਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿਤੇ ਉਹ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਧਰਨੇ 'ਚ ਆਵੇ ਯਾਰ ਰੌਲਾ ਪਾਵੇ ਪਬਲਿਕ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਜੇ ਕੋਈ ਵੀਰ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਵਾ ਕੋਈ ਨਵਾਂ ਬੰਦਾ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਇੱਥੇ ਆਏ ਪਲੀਜ਼ ਵਿੱਚ ਡਿਸਟਰਬੈਂਸ ਨਾ ਪਲੀਜ਼ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰੋ ਜੇ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਜਿਵੇਂ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਸਵਾਲ ਕਰ ਸਕਦਾ ਵਾ ਖੁੱਲਾ ਸੱਦਾ ਉਹਨੂੰ ਸੋ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਇੱਕ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਇੱਕ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕੀਤਾ 2017 'ਚ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਬਦਲਾਅ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਗੇ 14 'ਚ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕੀਤਾ 4 MP ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਮਾਣ ਮੱਤਾ ਇੱਕ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮਾਣ ਦਿੱਤਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੂਰੇ ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚੋਂ 4 MP ਸਿਰਫ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਮਿਲੇ ਪਰ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਕੀ ਦਿੱਤਾ ਇੱਕ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕੱਟੜ ਵਾਸਤੇ ਪਿੰਡਾਂ ਵਿੱਚ ਧੜੇਬੰਦੀ ਬਣ ਗਈ ਉਸ ਤਰੀਕੇ ਦੀ ਧੜੇਬੰਦੀ ਅੱਜ ਤੱਕ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਸੀ ਜੋ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਟਿੱਪਣੀਆਂ ਅੱਜ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਮੈਂ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਆਮ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਵੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇਣਾ ਉਸ ਸਮੇਂ ਸਟਾਰਟ ਹੋਈ ਹੋਈ ਆ ਦੇਖੋ ਜੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਕਦੇ ਵੀ ਵਖਰੇਵੇਂ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਹੈਗੀ ਕੋਈ ਵੀ ਧੜੇਬੰਦੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਹੈਗੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਸਾਡੇ MLA ਵਿਕ ਗਏ ਸੀ ਕੋਈ ਖਰੀਦਦਾਰ ਤਾਂ ਦੱਸੋ ਕਿਹਨੇ ਖਰੀਦਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿੱਥੇ ਗਏ ਜੀ ਫਿਰ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਗਏ ਕਿੱਥੇ ਗਏ ਉਹ ਜਿਹੜੇ MLA ਸੀਗੇ ਉਹ ਵਾਪਿਸ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਗਲਤ ਟਰੈਕ ਤੇ ਸੀਗੇ ਅਸੀਂ ਗਲਤ ਟਰੈਕ ਤੇ ਸੀਗੇ ਅੱਜ ਵੀ ਬਿਆਨ ਹੈ ਖੈਰਾ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਜੀ ਖੈਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਅੱਜ ਵੀ ਬਿਆਨ ਹੈ
थोड़े एल ओ पी सके खहरा साहब का अज भी बयान आ भी असं प्रोटेस्ट करा वह धर्मवीर गांधी होर का नाँ लेंगे ने बैंस भरावान नाँ लेंगे ने थोड़े का ना नहीं लेंगे कितने किमें कहने वापस आ रहे हो उन्होंने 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 ही ना लेना है हूँ हम सा वापस आ रहे उन्होंने कहने वापस आ रहे हैं हौली हौली वापस आ रहे हैं किन्नी बार तो गल वापस आ रहे आ देखो साडा देखो जी देखो साढ़े मास्टर साहब जी वापस आ गए हैं ठीक है साढ़े रायकोट तो एम एल ए साहब ने वो वापस आ गए हैं कई कई एम एल ए साढ़े वापस आ रहे हैं बार बार हुण जिवें जिवें उन्होंने पता लग रहा जिवें उन्होंने मन उन्होंने टिका ही नहीं आ रहा भी आम आदमी पार्टी के बिना टिका के आखिरी परात लैके जल्दी सवाल फिर उही आऊगा जी एन आई ए वालों भेजे जा रहे नोटिस भेजे जा रहे हैं सो अर्णव गोस्वामी वर्गा एदा गंद बाकरा साडी फौज के उत्ते हासा करता टी आर पी लैके वड्डी वड्डी चैट्स वायरल होंदिया ने उन्हूं कोई नोटिस नहीं आता एन आई ए वालों पर किसानों नू नोटिस क्यों आ रहा देखो जिहड़ी नैशनल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी इंडिपेंडेंट एजेंसी है वो सिक्योरिटी नू लैके देश दे वो काम करती है वो देखेगी जिहड़ा जिहड़ा बंदा गलत बोलेगा या जो गलत चलेगा उन्हां नू जे नैशनल थ्रेट है बोलेगा सर लंगर लगा रहे हैं मैं चार बार इंटरव्यू करके मिंटू मालवेरी मेरी गल सुनो एंटी नेशनल गल नहीं कीती कैप्टन साहब नू एन आई ए भी लिखो थोड़ा भी राइट है लिखो कराओ कार्रवाई जिन्हों मर्जी नोटिस करे लगता डर करेगी जिथे लगेगा थ्रेट जिथे लगेगा इन्हों इन्हों पार्टिया ने इस तरह दल्ला करके कद कोई आतंकवाद की गल कर लग जाता कभी बंब फोड़न की गल कर लग जाता ठीक है कदम बखरेवे की गल कर लगता कद नक्सलवादियों की गल कर लगता यही गल करके तो अज तक इन्होंने सरकार बनाई ने साड़िया कदम सड़क तो बनाई नहीं इन्होंने कदम सीवरेज का बनाया नहीं साडा कदम चंगे पानी की गल तो की नहीं या चंकी पढ़ाई की गल नहीं की कदम इन्होंने साड़िया सेहत सहूलत की गल नहीं की कदम इन्होंने कदम इन्हों को इन तीन जने ने तिने पार्टिया तो आए हुए हैं इन्होंने कहो कद इस मुद्दे पर भी गल कर लो यार तुम किसान अज किसान उत्थे रोड़दा पिया आ किसानों की हित की गल तो कर लो यार तुम इन्हों कहो कि कानून वापस लैन हो क्यों तुम उन्होंने चक्कर चो पाया हुआ पर आम आदमी पार्टी एलीगेशन लगा रही है एक साबित करना चाहती है भी आम आदमी पार्टी किसान हितैषी है ना कांग्रेस ना अकाली दल बीजेपी तो हैगी किसान विरोधी ने थोड़े एलीगेशन लग रहे दोनों पार्टियां से जिम्मे मीह पे तो डड्डू निकल दिया बाहर जी आम आदमी पार्टी हुण इलेक्शन आ गई तो बाहर निकले है इन्हों फिर पहले मेरी गल कर लैन दो हुण बोलना बार बार जो इन्होंने इल्जाम लाया अकाली दल से उदो आह गल नहीं चल रही थी मजीठे साहब दे नशे का इल्जाम लाया फिर इन्होंने लीडर ने माफ़ी कहतों मंगी जे गरीब वर्कर बेचारे छोटे जिन्होंने बोर्ड लवाते उन्होंने दुश्मनियाँ पै गई पिंड च दसो कितने गया लीडर इन्हों का माफ़ी क्यों मंगी जी मजीठे तो माफ़ी क्यों मंगी थोड़े अरविंद केजरीवाल होर ने देखो जी ये जड़ा माफ़ी वाला सवाल आ मेरे लैवल का नहीं है मैं लोकल बंदा तो हो रही है मैं पहला भी क्या इतने मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह सुखबीर बादल नहीं खड़े छोटेपुर की कहते सीढ़ी कढ़ा दो लख लिया सीढ़ी कदों नहीं हम तक कटी मेरी गल सुनो मैं तुम्हें कह रहा मेरे लैवल का क्वेश्चन पूछो ना अकाली दल ने या कांग्रेस ने की किया किसानों वास्ते अज मेरा ख्याल 45 दिन हो गए मैंबर पार्लीमेंट बाहर बैठा है उत्ते मीह पैंदा बंदे दे और वह बंदे नूं चक के पुलिस लै गई धक्का किया सारा टेंट पाड़ता और बहुत जबरदस्ती की मैंबर पार्लीमेंट चुनिया हुआ नुमंदा साडा इतों लुधियाने तो और होर भी जिन्हें नुमेंदे आ सारे उत्थे बैठे आ सारे एम एल ए मंत्री साहब जाके आए दिल्ली दे विच सरकार बीजेपी की है उन्होंने गुंडागर्दी शरेआम चक के लै गए और ये बंदा इन्हों का भी मैंबर पार्लीमेंट हैगा भगवंत मान कित्थे बैठा हत्या ते और मैं इन्हूं दस दिया दूजा कित्थे आ पंज लभदे ही नहीं जिहदी ये गल करदा है मैं कहना ये जिहड़े दोने बंदे आ ना जी इन्हां नूं अज जिहड़ी गल करनी चाहिए किसानां दी गल करनी चाहिए है मैं कहना सीवरेज भी पै जूगा और सड़कां भी बन जाणगियां जे भरावो किसान ना रहा आपां की खावांगे हवा आपां सारे मर जाएंगे और जे किसान ही रहा अन्न किहदे मूँह जाऊगा और दुध किहदे मूँह जाऊगा मेरे कहना मैं कहना चाहुंदा भी अज गल किसानी दी है किसानी बचाउण दी है हां नाल मारो मेरे नाल चलो और मैं जिहड़े बीजेपी वाले बाई नूं कहना भी तड़के मैं ट्रैक्टर लेके जाणा तेल मेरा ट्राली मेरी बंदे मेरे तरपाल मेरी लाल पग वाला बाई मेरे मूहरे प्रधानमंत्री फोटो लेके बह जाए जो कहेगा असी कर तैयार सो बीजेपी वाले भरा एक सवाल है किसानी मुद्दा चल रहा है इनू कह भी अज मेरी गल सुनो जी अमेरिका दे विच थोड़ा बहुत हिंसा होगी दो चार बंदे मर गए तो मोदी ने ट्वीट किया भी होना ही चाहिए इतने साढ़े असी सानू लोड़ नहीं इन्हां दे
गल दी, पर 100 बंदे शहादत पा गए अज इन्हों के कन से जूं सिरकी है, इन्हों कोई फर्क आ हजे भी तरीक तो तरीक दे जाते इस करके हूँ भी जी। चलो मोंगा जी कानून वापस करने नहीं करने सरकार का फैसला मानने, प्रभजोत जी का सवाल बहुत वड्डा वा, अमेरिका के हिंसा हुई है, 4-5 बंदे मरे आ, मोदी साहब ट्वीट करते हैं कानून वापस करना नहीं करना बीजेपी सरकार की मर्जी है, पर दुख का जाहर हो करना चाहिए सके ना, कोई ट्वीट करना चाहिए सके नहीं करना कि असं जानवर है देश के लोग इस तरह है। तुम इन्ह के कह नहीं होंगे कि उन्होंने दुख नहीं है, दुख है उस चीज़ को समझते हैं, ताइए 9 राउंड ट्वीट नहीं, ट्वीट तक नहीं है जी, एक नहीं ट्वीट किया नहीं किया उन्होंने प्रव्यू के क्यों नहीं किया, किया मैं नहीं पता तो वो जवाब देंगे जी। गल थोड़े एंटी थोड़ा पता क्यों नहीं होंगी, तो अर्णव गोस्वामी की गल की थोड़ा क्या मैंने नहीं पता, या ट्वीट की गल की मैं नहीं पता, पहले मैं स्टडी करा तो देंगे उसके टिप्पणी, स्टडी करा तो देंगे टिप्पणी, बिना स्टडी किया मैं टिप्पणी नहीं देना, कोई स्टडी करने की गल नहीं ना है, तो पता थोड़े प्रधानमंत्री ने भी उन्होंने टिप्पणी उन्होंने कोई गलबात क्यों नहीं की, किसानों की 100 तो वह शहादत हुई है, क्यों नहीं शहादत क्यों नहीं हूं तक दो लफ्ज कहे उन्होंने। देखो गल इस तरह जी शहादत हुई है वो बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण होया, वो नहीं होना चाहिए सी, उन्हां दी शहादत नूं सलाम है, लेकिन कहन दा मतलब है कि मोदी साहब ने ट्वीट किया नहीं किया उन्हां दा प्रव्यू है, उसके बारे मैं कोई टिप्पणी नहीं दे सकता। मेरी गल सुनो, लास्ट विच मैं एको ही गल कहना चाहुंदा आ कि लोकतंत्र की हत्या की जा रही है, लोकतंत्र साडे देश दे विच संविधानिक हक ने सारिआं नूं, ओ हक मंगण दे लई उत्थे बैठे हुए ने, उन्हां दी सिर्फ एको ही मंग है यार तुसीं काले कानून अपने वापस लै लो, असीं कहिंदे रद्द करने नहीं, असीं कानून साफ कह रहे आ जी, क्यों नहीं करने हैगे रद्द। साफ तौर पर कहते हैं भी कानून वापस नहीं होने, बार बार जिन्नी भी डिबेट हुई ना आखिर यही क्या भी कानून वापस नहीं होने, यही इन्होंने नरेंद्र तोमर किसान एकता जिंदाबाद। मेरी गल सुनो, मेरी गल सुनो इन्होंने किसी दिमाग च ना बड़ा बड़ा भुलेखा, इन्हें दिमाग से बड़ा बड़ा भुलेखा रहा, तो इतने औरंगजेब नहीं, ये 5 साल वास्ते प्रधानमंत्री बनया वा, 5 साल वास्ते बनया, उस तो बाद की करूँगा ये, मैं कहना भी जेड़े लोगों ने ताकत बढ़ाया वो ला भी सकते हैं, अज लोगों की गल देख लो, लोगों वाल ध्यान दे दो, नहीं तो थोड़ा हशर भी औरंगजेब वाला होना, किसी दीवा लाने को लभना नहीं थोनू। कानून वापस नहीं होंगे, लास्ट पॉइंट होंगे जी, असीं बै जी कानून वापस करा के रहांगे, और सारे भरा जिन्हें खड़े आ सारे किसान दे सी, किसी की कोई पार्टी नहीं, और सारे किसान पहला पार्टियां बाद च कोई ना कोई कितने कितने जुड़िया होया, उत्थे अकाली दल दे बैठे आ, उत्थे भाई जी बीजेपी वाले भी नहीं बैठे कल्ले, बाकी सारे बैठे आ सारियां पार्टियां दे, कल्ले बीजेपी वाले आ जिहड़े कि खराब करते आ, बंदे मार पार्टी है, और किन्ने बंदे मर गए होर ने पता नहीं किन्ने मारने आ, मैं कहना मेरे फादर नूं मैं कहा बजुर्ग बंदा 65 साल दा, बापू आ जा तेरा पोता तैनूं मिलना चाहुंदा, वह कहिंदा पुत जे दा कानून वापस हो गया आ जाऊँगा, नहीं मैं इत्थों मर के आऊँगा, सारिआं दे बापू उत्थे बैठे आ, सब दे बच्चे मातावां भैणा साडियां उत्थे बैठियां, लेकिन मैं हाथ जोड़ के बेनती करदा थोड़े माध्यम राही, और अकाली दल ने भी बड़ा बड़ा सहयोग दिता, मैं आम आदमी पार्टी कहता तुम भी सियाने बनो, दिल्ली आ भरावो, टॉयलेटा भेज दो उत्थे वास्ते, उन्होंने वास्ते राशन पानी भेज दो, तुम 5 केले लेके चले गए, थोड़े नाल कुत्ते खाने हुई है सबन पता है, तो मैं ये गल चाहना भी तुम साडा साथ दिओ, ताकि आप कानून जिहड़े हैगे काले वापस करा के पंजाब नूं दुबारा फिर हसदे वसदे खुशहाल पंजाब लेके आईए, किसान जिहड़े हैगे आ उन्हां नूं सब नूं पता है, और कांग्रेस पार्टी वाले जिहड़े बैठे आ आपदा जिहड़ा रोस प्रदर्शन कर रहे हैं वो भी शलाघा योग है, और दूजियां पार्टियां नूं करना चाहिए, ये मुद्दों तो उठ गो, बीजेपी के असं विरोध करते हैं, और बीजेपी नूं पिंडां च कहने बन देना ने जुत्तियां दा हार पैना, मैं कहना इन्हूं हंबण वाले स्कूल भेज दे जवाक इन्हूं दंदियां खा जाणगे। ਅਸੀਂ ਆਖਰੀ ਸਵਾਲ ਲਾਂ ਪਬਲਿਕ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਇਸ ਪਬਲਿਕ ਸਵਾਲ ਲੈ ਕੇ ਜਵਾਬ ਲੈ ਕੇ ਡਿਬੇਟ ਨੂੰ ਵਿਰਾਮ ਦਵਾਂਗੇ, ਬਹੁਤ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ। ਇੰਦਰਪਾਲ ਜੀ ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਲਾਸਟ ਸਵਾਲ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਪ੍ਰਵਕਤਾ ਨੂੰ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਬਿਲਕੁਲ ਸ਼ਾਰਟ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਨਾ ਇੱਥੇ ਕਿਸੇ ਵੀਰ ਨੇ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਵੀ NIA ਦੀ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਤੋਂ ਡਰਦਾ ਕਿਉਂ ਹੈ, ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਡਰਦਾ ਨਹੀਂ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ, ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਜੇ 35 ਟੋਟਰੂਆਂ ਨੇ ਚੌੜੇ ਬਾਜ਼ਾਰ 'ਚ ਕੁੱਤਿਆਂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਕਾਬੰਦੀ ਕਰਾ ਕੇ ਖੁੱਲੇ ਬੈਠਣ ਦੇ ਨਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਵਾਂਗੂ, ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਲਾਸਟ ਸਵਾਲ ਹੈ ਵੀ ਜੇ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਦਮ ਸੀ ਤਾਂ ਖੁੱਲੇ ਬੈਠਦੇ, ਕਾਰੋਬਾਰ ਵੀ ਬੰਦ ਕੀਤਾ, ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਸ਼ਰਮ ਧਰਨਾ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ, ਡਰ ਕੇ ਨਹੀਂ ਬੈਠਦੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਸਵਾਲ ਦੋ ਨੇ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਵੀਰ ਜੀ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੈਗਾ ਵੀ 35 ਬੰਦੇ ਮੈਂ ਕਵਰੇਜ ਖੁਦ ਕੀਤੀ ਸੀ, 35 ਬੰਦੇ ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹਜ਼ਾਰ ਦੀ ਤਦਾਦ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਕਾਬੰਦੀ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਸੀ, ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਤਾਂ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਵੀਰ ਜੀ ਦਾ, ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਉਹਨੇ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਕੀਤਾ ਵੀ ਉੱਥੇ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਸ਼ਹਾਦਤਾਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਸ਼ਹਾਦਤ ਕਰਕੇ ਹੀ ਸ਼ਹਾਦਤਾਂ ਕਾਨੂੰਨ ਵਾਪਸ ਕਰਕੇ ਵਾਪਸ ਆਵਾਂਗੇ, ਜੇ ਸਾਡੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਹੁੰਦੀ ਆ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਉੱਥੇ ਫੌਜੀ ਬਾਰਡਰ 'ਤੇ ਬੈਠਾ ਵਾ, ਕਿਸਾਨ ਉੱਥੇ ਬੈਠਾ ਵਾ ਸਿੰਘੂ ਬਾਰਡਰ 'ਤੇ, ਸੋ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤੀ ਸ਼ਰਮ
सरकार नु करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए। देखो गल इस तरह, पहला तो तुम्हें क्या कि पुष्पेंद्र जी जे अपने जिला प्रधान लुधियाना के भाजपा के उत्थे जो प्रोटेस्ट बैठे थे 30-35 बंदे से, उन्होंने जी प्रोटैक्शन दी थी वो पंजाब पुलिस ने दी थी, बीजेपी ने बंद नहीं करवाया। उस तो बाद प्रोटेस्ट शिफ्ट कर दिया गया, क्यों किया कि बिट्टू साहब ने कहा कि इतने लाशों के ढेर ला देंगे, वो प्रोटेस्ट बैठे थे। उस तो बाद सीपी साहब दफ्तर किया, यह कहते कि एम पी साहब बिट्टू साहब को पुलिस ने चक लिया, दिल्ली पुलिस ने, इतों पंजाब पुलिस ने उन्होंने चक्के नहीं धक्के अरेस्ट किया। दोबारा बह गए, एक क्यों नहीं बैठे है दोबारा बिट्टू रवनीत बिट्टू उठे बैठे, ये क्यों नहीं बैठे आज जाके, ये क्यों नहीं डेमोक्रेसी च राइट है रवनीत बिट्टू ना, रवनीत बिट्टू रवनीत बिट्टू अरेस्ट नहीं हुई, रवनीत पर्चे दर्ज होया वा दिल्ली, पर्चे दर्ज होया रवनीत बिट्टू जी इत्थे पर्चा दर्ज होया जी दिल्ली पंजाब च होया, पंजाब दे ने ना क्यों नहीं कीता रवनीत, मैं रवनीत बिट्टू दा पक्ष नहीं करदा, रवनीत बिट्टू नूं पुलिस ने चक्किया धक्के नाल, ओह दोबारा बह गए, बीजेपी वाले क्यों नहीं बैठे, ठंड लगदी आ उत्थे लोकां नूं, ठंड नहीं लगदी है जिहड़े बैठे ने, लोकेशन चेंज होई उत्थे क्यों नहीं बैठे, बैठे ने किथे बैठे ने। दूजी गल तुसीं की कही एन आई ए दी की गल कही, सवाल पूरा होण दो, जे रवनीत बिट्टू नूं चक्किया दोबारा बह गए बीजेपी वाले, ठंड लगदी दोबारा क्यों नहीं बैठे, अरेस्ट कौन रवनीत बिट्टू नूं, मेरी गल सुनो दोबारा उत्थों चक्किया क्यों सी पहलां उन्हां नूं, ए दसो पंजाब पुलिस ने चक्किया क्यों उत्थों, उन्हां नूं प्रोटेस्ट पीसफुल कर रहे सीगे ना, क्यों चक्किया उत्थों, दोबारा बह जाओ ना, अधिकार आ तुहाडा, अधिकार आ तुहाडा, चक्किया क्यों पहला, चक्या क्यों जवाब दो, पुलिस चलती है जे कहते दिल्ली पुलिस सेंटर के इशारे चलती है, इतने पंजाब पुलिस के इशारे चलती है, पुलिस सरकार जी ने सरकार के इशारे चल दी ने, पर थोड़ी तो थोड़ी अजे पूरा नहीं ना हो, जिस मोटे में तुम बैठे जिस दिन इन्हें धक्के चक्या से ना, उस तो बाद हाई कोर्ट मूव कर गए हैं, हूँ जब हाई कोर्ट चले गए तो प्रोटेस्ट नहीं करना, जब हाई कोर्ट चले गए तो प्रोटेस्ट नहीं करना। वीर का सवाल सीगा जवाब दो जी, सो जवाब दो जी, वीर ने सवाल किया जवाब दो जी, वीर ने सवाल किया जवाब दो, जो सवाल करके एन आई का सवाल, एन आई ए का सवाल करके गए थे भी 35 बंदे बैठे ने, प्रोटेक्ट क्यों किया गया उन्होंने, जो जवाब देते दिता तो कि प्रोटेक्शन जी पंजाब पुलिस ने दी थी बीजेपी ने नहीं मंगी थी, और जे डीजीपी नु कौन मिलने गया सीगा जी, डीजीपी साहब नु कौन मिलने गया सी, डीजीपी एक मिनट, डीजीपी साहब नु मिलन गए सी, लेकिन ए तो नहीं किया सी कि प्रोटेस्ट करना तो सानू सिक्योरिटी दे दियो, लोगों की दुकाना बंद करा दियो, ए तो नहीं किया सी, ए तो नहीं किया सी, पंजाब पुलिस ने कराई सी, छौनी बनाया सी, अगले दिन शिफ्ट कर दिया गया प्रोटेस्ट सीपी ऑफिस, ता ही किया गया, कानून ने जेड़े वापस लवो, काले कानून वापस लवो, काले कानून है नहीं, की नाम थोड़ा भाई, भाई की, वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। आ देखो जट पंजे दे नाल इक तान के कहिंदा जट 26 नूं जित के आऊगा, रोक के दिखावे किहड़ा मोदी रोकदा, ओए साडे वर्गे एडे एडे तगड़े जट्टां दे मुंडे आ के दिखावे किहड़ा हुंदा मूहरे। असीं अज जिहड़ी इह डिबेट नूं विराम देवांगे, भाई इधर लिया मैक, जी ते हिम्मत आ, जी ते हिम्मत आ रोक, जी ते हिम्मत आ रोक के, जी ते हिम्मत आ रोक के दिखावे, ठीक है ना, मोदी नूं इक दिन रब दे दरगाह दे विच जाके ऐसा जवाब देना पैणा, मोदी होणा दे सब दे, हैलो भाई इक मिनट, मोदी दे सब दे डिक्के छक्के उत्थे ऐसे लगने, धरना कोई छक्का ऐ बजना, मोदी ने उत्थों हो जाना आउट, कांग्रेसी ने फड़ के ऐ जेब च लै लेना, फिर कोई रोक के दिखा दे। मोंगा जी भाई प्लीज, मोंगा जी आपां गल मैं फिर करूंगा, अकाली दल वीर जी इधर आजो, आपां अकाली दल कांग्रेस या आप नहीं करांगे, पब्लिक ओपीनियन थोड़े खिलाफ आ सारा, इन्हां च कोई कांग्रेसी कोई अकाली नहीं हैगा, ये पब्लिक ओपीनियन आ जी, सपोर्टर लिया के इत्थे करोगे, पब्लिक ओपीनियन नहीं है, पब्लिक ओपीनियन पब्लिक पूरे हिंदुस्तान की पब्लिक है, पूरे हिंदुस्तान की पब्लिक ने नुमाइंदे जिहड़े सिलेक्ट किए हैं उहदे बेस ते कानून पास होए हैं, अपनी गल की है, कांग्रेस पार्टी ने अपनी गल की है, आम आदमी पार्टी ने अपनी गल की है, सो लोगों ने ओपीनियन जिहड़ा साफ तौर जिहड़ा मोंगा साहब नूं तां नजर नहीं आ रहा, पर मैं कह सकदा बीजेपी लीडर देखणगे उह जरूर देखणगे भी जिहड़े लोग रहे बीजेपी दे उल्ट नहीं हैगी, उह इह काले कानूनां दे खिलाफ हैगी है, इह काले कानून वापस आ रहे लोग इहनां नूं अपनाउण नूं तैयार होणगे, सो मोंगा साहब थोड़े थ्रू साडा मैसेज आ प्रधानमंत्री मोदी नूं भी आह सिचुएशन तुसीं दिखा रहे हो मोदी साहब नूं भी अज्ज हालात की ने, सो नवीं चर्चा लई फिर असीं जुड़ांगे, नवीं चर्चा नाल असीं फिर नवें मेहमान नाल जुड़ांगे, तद तक लई देखदे रहो प्राइम ओ ते, सत श्री अकाल।